everyone. It is my pleasure to welcome you all again in our another Corporate Connect session as part of 21st Century Professional Development Course that is being conducted in association with the Headmaster Consultancy. I am glad to welcome our guest of the day, Mr. Vinayak Gupta sir, President, Soft World India Private Limited, HOD, Department of Commerce and Management, Dr. Ashok Goel sir, Ms. Achal Kavija ma'am from the Headmaster Consultancy, my fellow faculty members and dear students. To begin our session, I would like to call upon Dr. Ashok Goel sir to welcome our guests with a floral greeting. A renowned IT product company specializing in software solutions for retail and distribution businesses. With a background of computer science engineering, he graduated from Pennsylvania State University, equipping him with solid foundation in technology. Sir is a highly successful, skilled, full-stack web developer, capable of tackling complex challenges and creating innovative solutions. He is a problem solver at heart, and his entrepreneurial spirit drives him to continuously push the boundaries of what's possible in tech industry. Beyond his impressive technical powers, Vinayak sir's passion lies in software development and staying at the forefront of technological advancements. He thrives on analyzing the ever-evolving tech landscape and exploring the intricate interactions between software development and people. He exhibits a keen interest in digital marketing, where he is actively honing his skills and expertise in this dynamic field. His multifaceted background and unwavering dedication with him makes him a dynamic leader in the tech and business domains, constantly striving to make a positive impact. We welcome you, sir. Without delaying the session any further, I would like to welcome Vinayak sir and Achal ma'am on the stage for the further discussions. So, I'm a computer science engineer. I finished my graduation in 2020. So, it's only been 3 years since I started working. But I actually started working first time in 2017. And I started in customer support department. So I started taking on support calls during GST, introduction of GST. So I work at a ERP company. So we have a billing inventory management software. So when GST was introduced, we had a lot of support pressure. So I stepped in and we started managing support at that time. And that's when my journey actually started in IT. And I think that actually helped me a lot in just getting introduced, getting started somewhere, and today I am actually taking care of a lot of departments, and I think I'll be able to share a lot of insights in how to get started, because so for the past before I joined the company, our average age of experience was around 5 years for 85% of the team. But today, 85% of team has less than 1 year of experience. So in the past 1 year, we have developed around 80 new freshers who have been working with us. So I think it will be really nice to share what I have seen. So as I was saying, we are all commerce background. So when you think of a company ka part banne ke bare mein sochte hai, aap kaun kaun se department se imagine kar sakte ho? So basically, Achal ma'am is asking कि अगर किसी कंपनी को ज्वाइन करना है आपको, तो आप अपने आप को किस तरह से किसी कंपनी का पार्ट इमेजिन करते हो कि दिस इज
what and where we can contribute. My name is मैम काफ़ी सारे डिपार्टमेंट जैसे मार्केटिंग सेल्स एचआर डिपार्टमेंट और मैम जैसे कोई प्रोडक्शन कंपनी है या मैन्युफैक्चरिंग है जो अपने पार्सल्स कर रही है तो पार्सल का जो डिपार्टमेंट होता है पैकिंग डिपार्टमेंट रमेश आप अपने आप को कौन से डिपार्टमेंट में देखते हैं मैम अपने आप को मैम टेक्नोलॉजिकल डिपार्टमेंट तो आप कहाँ पे एसोसिएट करते हैं खुद को अपन थोड़ा सा इसके बारे में डिस्कस करेंगे नॉट दी ऑल द डिपार्टमेंट्स दैट आर अवेलेबल राइट एनीबॉडी एल्स एचआर डिपार्टमेंट HR. What else? HR. And? Marketing. खुशी मार्केटिंग डिपार्टमेंट में आपको क्या लगता है क्या क्या स्किल्स रिक्वायर्ड होती है मैम कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होनी चाहिए yes. और कॉन्फिडेंस बस रमेश आपके हिसाब से टेक्नोलॉजिकल डिपार्टमेंट में आपको क्या क्या स्किल्स की रिक्वायर्ड होती है मैम बहुत सारे होते हैं लाइक अपने कॉल सेंटर्स वगैरह उसमें सब कुछ आ जाता है कॉलिंग और मैम कुछ भी अपने ऑनलाइन वर्क चल रहे हैं अपने ऑनलाइन में इंटरनेशनल वर्क है वो सब कुछ ऑनलाइन में ब्रांडिंग करना अपने ऑनलाइन में अपने पोस्टर्स मेकिंग और जो सॉफ्ट स्किल्स होते हैं वो सारे ओके टुडे वी हैव विनायक विद अस उनके पास बहुत एक्सटेंसिव एक्सपीरियंस है हर डिपार्टमेंट में वर्क करने का दैट इज द बेनिफिट ऑफ वर्किंग फ्रॉम द वेरी स्क्रैच और आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि उन्होंने अपनी जर्नी कैसे स्टार्ट करी किन किन डिपार्टमेंट में उन्हें कैसे किसे एक्सपोजर मिला और आपको सारी सारे डिपार्टमेंट्स के लिए क्या क्या स्किल्स ही लुक्स फॉर इन एन इंटरव्यू तो आज हम उनसे उनकी जर्नी के बारे में सबसे पहले पूछेंगे सो विनायक व्हाट इज योर जर्नी बीन लाइक सो फार सो मैंने कंपनी तो 2017 में ज्वाइन कर ली थी काइंड ऑफ बट इन अ 3 मंथ इंटर्नशिप काइंड ऑफ सिनेरियो तो उस वक्त जो मैंने बताया था आपको सपोर्ट का इशू बहुत ज़्यादा था ऑलमोस्ट हर मोबाइल फ़ोन हमारी कंपनी में जितने भी थे अप्रॉक्सीमेटली अगर हमारे कंपनी में 100 मोबाइल फ़ोन थे वो हर सेकेंड बजते थे नॉन स्टॉप सो आप इमेजिन कर लीजिए नोटबंदी बट बिजनेस के अंदर GST का इंट्रोडक्शन तो हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो इन्वेंट्री मैनेजमेंट बिलिंग मैनेजमेंट अगर आपने टैली का नाम सुना होगा तो टैली जैसा हमारा सॉफ्टवेयर है जिसके अंदर बिलिंग मैनेजमेंट इन्वेंट्री मैनेजमेंट अकाउंटिंग इनवॉइसिंग GST मैनेजमेंट प्लस बहुत सारी चीज़ें हैं जो रिपोर्ट्स वगैरह से रिलेटेड है और सिक्योरिटी से रिलेटेड जो हमारे सॉफ्टवेयर में है तो उस वक्त जब GST का इंट्रोडक्शन हुआ तब मैंने प्रेशर एक्सपीरियंस किया था सपोर्ट का तब मेरा इंट्रोडक्शन हुआ और ऑफ कोर्स उस वक्त कोई पे का प्रॉमिस नहीं था बट मैंने ज्वाइन किया और चालू किया एंड एक अच्छी बात ये थी कि प्रॉब्लम सॉल्व करते गए रात को सुबह 8 बजे से रात को 12 बजे तक काम किया अप्रॉक्सीमेटली 1 महीने से ज़्यादा और जो एक्सपीरियंस मिला जो नॉलेज मिली और जो रियलाइजेशन हुई उसको मैं मतलब एक्सप्लेन करना बहुत मुश्किल है क्योंकि जो एक्सपीरियंस है ना उस मोमेंट में ही पता चलता है क्योंकि वो प्रेशर आप इमेजिन नहीं कर सकते आप मानो हमारे पास उस वक्त एक IT का सिस्टम नहीं था सपोर्ट का तो मैं जो कॉल आती थी उसको सिर्फ एक स्टिकी नोट पे येलो स्टिकी नोट पे लिख के रिकॉर्ड करता रहता था और सपोर्ट टीम मेंबर को देता रहता था ये मेरा काम था लिटरली हम दिन में लगभग 2 कार्टन स्टिकी नोट्स के भर देते थे 2 कार्टन स्टिकी नोट्स के भर देते एक दिन में बेसिकली कागज है इतना सा येलो पीस का कार्टन भर जाता था इतनी कॉल्स आती थी सो कंपनी में अप्रोक्सीमेटली 20,000 प्लस क्लाइंट्स थे और हम लोग कैसे ना कैसे सपोर्ट देने में दे दिया हमने अप्रोक्सीमेटली 1.5 महीने में बट वो जो एक्सपीरियंस था दैट हेल्प मी अंडरस्टैंड कि अब IT कितना इंपॉर्टेंट है तो अब अपन किसी भी जॉब रोल में देखते हैं कोई भी जॉब रोल देखते हैं आज की तारीख में तो IT एक एसेंशियल पार्ट बन गया है और वो उस फंडामेंटल को मैंने कभी गिव अप नहीं किया तो जब भी मैं किसी भी अब जब 2020 में मैंने अपनी जर्नी चालू की तो 2020 में मैंने सबसे पहले हमारे बेसिक क्लाइंट ऑनबोर्डिंग प्रोसेस को ठीक करना चालू किया एंड दैट्स हाउ स्टार्टेड फ्रॉम डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट आई स्टार्टेड ऑनबोर्डिंग IT
तो मैं मेरा कंपनी में इंट्रोडक्शन इस तरीके से हुआ, मैं आता था आईटी इंट्रोड्यूस करता था और डिस्टर्ब करता था उस डिपार्टमेंट को, एक दो महीने डिस्टर्ब होता था वो बिजनेस, उसके बाद वो डिपार्टमेंट इतना स्टेबलाइज हो जाता था कि 5 साल उसको छूने की जरूरत भी नहीं पड़ती। सो दैट इज आईटी का रोल टुडे। आईटी आप ऑनबोर्ड करते हो अपने बिजनेस के अंदर, जिससे आप उसको स्ट्रीमलाइन कर सकते ऑपरेशन को, टास्क असाइनमेंट इजी हो जाए, ऑडिट इजी हो जाए, ओवरऑल मैनेजमेंट इजी होता है। आईटी इज नॉट टू रिप्लेस ह्यूमंस, आईटी इज टू सपोर्ट अस डूइंग आवर रोल बेटर। तो इस तरीके से मेरी जर्नी अब 3 साल से चल रही है। आज मैं प्रोडक्ट्स डेवलप करता हूँ रेगुलर बेसिस पे, आईटी को हमारे बिजनेस में रेगुलर बेसिस में इंकॉर्पोरेट करता हूँ। आई हैव अ नेटवर्क ऑफ 25,000 कस्टमर्स ऑल अक्रॉस इंडिया एंड 200 पार्टनर्स। तो सॉफ्टवेयर रीसेलर प्रोग्राम इज समथिंग आई वुड लाइक टू टॉक अबाउट, एंड 200 पार्टनर्स हु रीसेल आवर सॉफ्टवेयर अक्रॉस द इंडस्ट्री, and a team of 130 people I'm managing today. So I'll be happy to share my experience. You just mentioned that IT is there to support us, not to, you know, take place you, not to replace you. What is your take on AI? We are consistently, you know, facing this thing coming on all the time on social media that AI will replace you and your job. तो AI का इंट्रोडक्शन काफ़ी स्कैरी था सबके लिए, एंड स्पेशली मतलब जो लोअर लेवल जॉब्स अगर मैं कहूँगा उनके लिए तो खासकर, बिकॉज हाउ क्विकली दे रिस्पॉन्ड टू क्वेश्चन, तो वो बहुत इफेक्टिव है अपने आप में ऑफकोर्स। बट आज की तारीख में इस पार्ट से आपको यही सीखने को मिलता है कि जस्ट बिकॉज AI का इंट्रोडक्शन हो गया है, इसका मतलब है हम लोग खाली नहीं बैठ सकते। अपन को अपनी स्किल्स को कंटिन्यूसली डेवलप करते रहना पड़ेगा। वी हैव टू मूव फास्टर देन AI, मतलब AI विल रिप्लेस यू इफ यू आर डूइंग अ जॉब रेगुलरली। जैसे डेटा एंट्री की जॉब है, आप रेगुलरली करते जा रहे हैं, या कंटेंट राइटिंग आप रेगुलरली करते जा रहे हैं, तो वो जॉब रिप्लेसेबल होता जा रहा है, वो जॉब AI रिप्लेस कर देगा। बट अगर आप लोगों पे एक अपनी सेकेंडरी नॉलेज इंट्रोड्यूस कर देते हैं, जहाँ पे आपकी जो नॉलेज है वो इररिप्लेसेबल हो जाती है, शायद वो जॉब को AI कभी आपको रिप्लेस नहीं कर पाएगा। तो यार कंटिन्यूसली रीलर्न एंड रीलर्न, मतलब कंटिन्यूसली दैट्स द ओनली सॉल्यूशन टू बी IT टुडे, AI टुडे, बिकॉज AI तो आगे बढ़ेगा ही बढ़ेगा। वी विल सो आई यूज AI ऑलमोस्ट डेली। आई हैव ChatGPT ऑन माई फोन एंड आई यूज इट डेली, बट ChatGPT कैन नेवर रिप्लेस मी, एंड दैट्स मतलब द फैक्ट ऑफ द सिनेरियो की ChatGPT में सवाल जो पूछोगे उसके जवाब मिलेंगे, बट जो सवाल पूछना है वो आप ही को पता है। आज की तारीख में मैं जब IT सॉल्यूशंस बना रहा हूँ, आई एम नॉट फोकसिंग ऑन कि डेटा एंट्री कैसे बेटर करना चाहिए, ठीक है, अकाउंटेंट कैसे डेटा एंट्री बेटर करे, कैसा शॉर्टकट उसको बेटर मिलना चाहिए, दैट इज नॉट द सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट राइट नाउ वी आर लुकिंग एट। अब हम जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट देख रहे हैं वो देख रहे हैं कि कैसे एक बिजनेस ओनर एफिशिएंसी से स्केल अप कर सकता है। तो हम AI का इंट्रोडक्शन जो बिजनेसेस के अंदर देख रहे हैं वो इसी तरीके से देख रहे हैं कि आज अगर मेरे पास 100 करोड़ का काम है और मैं 100 बंदों को एम्प्लॉय करता हूँ, तो मैं कैसे 100 बंदों के साथ ही 200 करोड़ का काम कर सकता हूँ। तो ह्यूमन रिसोर्सेज बिना बढ़े मैं कैसे स्केल अप कर सकता हूँ। इट्स नॉट अबाउट रिमूविंग ह्यूमंस, इट्स अबाउट यूजिंग AI टू मेक दोज ह्यूमंस एफिशिएंट। तो वहाँ पे हमारी टीम्स काफ़ी बेटर काम करने लगी है रिसेंटली। 6 मंथ्स में हमने बहुत ज़्यादा AI हमारे बिजनेस में भी इंकॉर्पोरेट किया। So, like you mentioned about skills, तो जब हम एक business professional की बात करते हैं तो ऐसे कौन से skills हैं जो आप अपने candidates में चाहते हैं कि वो develop करें? जो मेरे को सबसे पसंद है मेरे top employees में वो है can do attitude, कि मैं कुछ काम बताऊं और उन्होंने कभी किया ना हो तब भी वो बोलते हैं हाँ सर हो जाएगा। वो जब बोलते हैं ना तब मुझे पता है वो अटकेंगे, उनको पता है वो अटकेंगे, बट जस्ट बिकॉज वो कैन डू एटीट्यूड है तो मेरे फेवरेट एम्प्लॉय रहते हैं हमेशा। दैट इज आई थिंक कैन डू एटीट्यूड, सेइंग यस
टू प्रॉब्लम्स एंड जस्ट डूइंग देम, उससे बहुत ज़्यादा आगे बढ़ते रहते हैं. एंड यू कैन डेवलप, मतलब जैसा आपने बताया चैट जीपीटी है, एआई है, यू कैन कीप यूजिंग देम टू वो जो प्रॉब्लम आपको पकड़ा दी है जो आपने आज तक सॉल्व नहीं किया है उसका आंसर ढूंढने की. एग्जैक्टली, बेसिकली स्मार्टर एम्प्लॉय और फास्टर एम्प्लॉय, तो आपका इफेक्टिवनेस बहुत बढ़ जाता है. एंड कैन डू एटीट्यूड का कोई रिप्लेसमेंट नहीं है, हार्ड वर्क का कोई रिप्लेसमेंट नहीं है. नो मैटर हाउ स्मार्ट यू गेट, यू हैव टू बी हार्ड वर्कर, इट्स इररिप्लेसेबल. So this comes from the attitude point of view, कि आपका attitude सही होना चाहिए काम करने के लिए. But when we talk about professional skills, जो technical skills है, उसमें what is it that you look for in your report? So क्योंकि मैं entry level बहुत ज़्यादा hire करता हूँ, basically जैसे मैंने आपको बताया था, approximately 80 plus team members in my team are now one year less experience. So जो आईटी मैं जो एक्सपीरियंस उनसे ढूंढता हूँ वो है कुछ भी किया हो इंडस्ट्री लेवल. सो अ लॉट ऑफ गैप वी फेस व्हेन वी आर डीलिंग विद स्टूडेंट्स फ्रॉम राइट आफ्टर कॉलेज इज उन लोगों ने बहुत ज़्यादा इंडस्ट्री लेवल एक्सपीरियंस नहीं किया होता, बुक लेवल एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा होता है. जैसे कम्युनिकेशन स्किल्स की बात की थी, सॉफ्ट स्किल्स की बात की थी, वो जो स्किल्स मेंशन कर रहे थे जॉब रोल्स में जो चाहिए होता है वो बहुत, मतलब ऑफकोर्स एक पॉइंट्स बनाने में रिज्यूमे में बहुत अच्छा है, बट जब आप शो करते हो ना कि हाँ मेरे पास इन डेप्थ नॉलेज है किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की, किसी भी चीज़ को ट्राई करने की, वो बहुत मुश्किल नहीं डील करना चाहिए तरीके में. आपके पास आप कोई भी प्रॉब्लम पकड़ लो, कोई भी इंडस्ट्री प्रॉब्लम पकड़ लो और आप इंटरनेट पर चल जाओ कि ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होती है, या आप इंडस्ट्री एक्सपर्ट से बात करने लग जाओ कि कोई एम्प्लॉई इसके अंदर काम कर रहा है तो वो कैसे सॉल्व कर रहा है इस प्रॉब्लम को, या उनकी जॉब रोल में डिप करने लगे, तो यू विल स्टार्ट फाइंडिंग आंसर्स. सो एक अच्छा तरीका मैं कहूँगा कि जॉब रोल्स इतने ज़्यादा हैं अच्छी तरह की इंडस्ट्री में. मैंने एक चीज़ जो मैंशन की थी अपने अर्लियर कन्वर्सेशन में कि मेरी कंपनी में 6 जॉब रोल्स थे जब मैंने ज्वाइन किया था, आज मेरी कंपनी में 50 जॉब रोल्स है. तो नंबर ऑफ जॉब रोल्स आर एक्सपेंडिंग एक्सटेंसिवली, वी आर गोइंग नैरो एंड नैरो इन द जॉब रोल्स. तो वो जो चीज़ है उसको ध्यान में रखते हुए हमको सिर्फ सही सवाल पूछने की चिंता होनी चाहिए, जवाब मिल जाएगा, जितने सवाल पूछते जाएंगे जवाब मिलते जाएंगे. तो इंडस्ट्री एक्सपर्टीज वैसे ही डेवलप होगी, आई थिंक द बेस्ट वे इज आस्किंग पासिंग क्वेश्चन. अगर कोई यहाँ पे इस पैनल पे आके बैठा है, आप जितने सवाल उनसे पूछेंगे जब उतनी ज़्यादा इनसाइट आपको मिलेगी, क्योंकि हमारे पास इनसाइट है और हमें देने में कोई हिचक नहीं है. आए मतलब आज की तारीख में मैं बिजनेस ओनर से लेके स्टार्टिंग लेवल एम्प्लॉयज को सबको कंसल्ट करता हूँ, एंड बहुत बार फ्री में कंसल्ट कर रहा होता हूँ, नथिंग टू डू विद माई बिजनेस, जस्ट बिकॉज वी हैव द नॉलेज एट दिस पॉइंट टू शेयर. So like you said that you hire for a lot of entry level positions, so for freshers like these, what are the kind of roles they can expect in an IT industry? So of course sales job is one of sales is always one when you have no technical skills. अगर आप BCA के स्टूडेंट हैं तो टेक्निकल स्किल्स का भी स्कोप काफ़ी बढ़ जाता है आपका. अगर आप BCom या BBA कर रहे हैं तो आपके पास सेल्स सपोर्ट और यू नो मार्केटिंग एक जो है वो रहते हैं, बट इनके अंदर भी बहुत नैरो डाउन करना पड़ता है. इट्स वेरी प्रीलिम टू फॉर मी टू से कि सेल्स जॉब, जैसे सेल्स जॉब में हमारे पास बहुत सारे रोल्स हैं. एक है टेलीकॉलिंग जो बिल्कुल एंट्री लेवल है, आप बस क्लाइंट को का नंबर लेके कोल्ड कॉल कर रहे हो और आइडेंटिफाई कर रहे हो कि क्या आपको रिक्वायरमेंट है. फिर दूसरा लेवल आता है उसमें सॉल्यूशन एक्सपर्ट, उसके अंदर हमारा एक बंदा बस पूछा होता है आपका बिजनेस है क्या, और समझ रहा होता है कि हमारे प्रोडक्ट्स उस बिजनेस के अंदर कैसे इम्प्लीमेंट हो सकते हैं. फिर तीसरा रहता है इम्प्लीमेंटेशन एक्सपर्ट. तो वो ये तीनों जॉब रोल्स सेल्स के हैं, इम्प्लीमेंटेशन तक पूरा का पूरा जॉब रोल सेल्स का है. सो जब हम अपने किसी भी बिजनेस से बात कर रहे होते हैं, बीइंग अ सॉल्यूशन एक्सपर्ट इज द बेस्ट जॉब रोल. टेलीकॉलिंग इज नॉट अ वेरी गुड स्टार्टिंग पॉइंट आई वुड सजेस्ट. अगर आप खुद को सॉल्यूशन एक्सपर्ट की जॉब रोल में पहुँचा सकते हो तो बेस्ट है. सॉल्यूशन एक्सपर्ट का जॉब रोल इज नॉट डिफिकल्ट इन द सेंस कि उसमें आपको कोई नीश पकड़ना है. जैसे हमारे बिजनेस को मैं एग्जांपल दे देता हूँ, सुपरमार्केट हो गया, तो हम सुपरमार्केट के अंदर पूरा एक कैंडिडेट को डेवलप करने लग जाते हैं कि सुपरमार्केट को रन करने की जितने भी एस्पेक्ट्स हैं, एज अ बिजनेस ओनर यू शुड नो एज अ सॉल्यूशन एक्सपर्ट.
कि उसकी अकाउंटिंग कैसे होगी, उसकी शेल्फ मैनेजमेंट कैसे होगा, उसकी प्राइसिंग कैसे होगी, उसमें डिस्काउंट मैनेजमेंट कैसे होगा, उसके अंदर कस्टमर मैनेजमेंट कैसे होगा, उसकी ब्रांडिंग कैसे करनी चाहिए, व्हाट्सएप मार्केटिंग कैसे करनी चाहिए, वो सारे एस्पेक्ट्स हम चाहते हैं सॉल्यूशन एक्सपर्ट सीखे। तो जब वो बिजनेस ओनर से बात करता है तब वो उस बिजनेस के लिए एक्सपर्ट की तरह बात करता है, जस्ट बिकॉज दे कमिंग फ्रॉम अ, तो मेरा पर्सपेक्टिव थोड़ा बायस भी होगा, आई एम नॉट गिविंग अ जनरलाइज पॉइंट ऑफ व्यू बिकॉज मेरा बैकग्राउंड पर्टिकुलरली आईटी सॉल्यूशंस में बिजनेस को लेके, तो मैं तो इस तरीके से मैं बता रहा हूँ आपको। तो जो एक्सपर्टीज हम शो करेगा, हमारा एक्सपर्ट शो करेगा, वो बहुत ही ज्यादा वैल्यूएबल होगी किसी भी बिजनेस के लिए। तो जब आप कोई भी प्राइस कोट करोगे ना प्रोडक्ट के लिए, तब वो मतलब उसकी वैल्यू ही मतलब उसकी वैल्यू इनवैल्यूएबल हो जाएगी जब आप बिजनेस को उस तरीके से कंसल्ट करोगे। जब आप टैली के सेल्समैन को अगर आप नोटिस करोगे तो वो डिब्बे से डिब्बा बेचते हैं कि सर अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है सब जानते हैं आप खरीदो, वैसी चीज है। बट आज की तारीख में इंडस्ट्री शिफ्ट हो रही है, सुपर मार्केट्स हमारा सॉफ्टवेयर एम्प्लॉय करते हैं, फार्मेसीज, फार्मा डिस्ट्रीब्यूटर, एनी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, आप लोग बहुत सारे इस तरीके के बिजनेसेस के साथ डील करेंगे जो मतलब जैसे मैन्युफैक्चरिंग एक बोला था वैसे ही होता है, गारमेंट्स ट्रेडिंग हो गया, आप एक ब्रांड के रिटेलर बन गए या कुछ भी इस तरीके की जॉब पर हो गए। तो ट्रेडिंग इज अ वेरी बिग इंडस्ट्री, तो ट्रेडिंग के अंदर बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं जिसमें हमारे सॉल्यूशंस एक्सपोर्ट केटर कर पाते हैं, बस उस बिजनेस को इतनी गहराई में समझ के कि वो एक्सपोर्ट बन गए। क्योंकि आप रियलाइज करेंगे जब आप बिजनेस समझ जाते हैं ना तब रीजन लिमिटेशन नहीं रहता, क्योंकि बिजनेस एक तरीके से ही चलता है ऑल ओवर द ग्लोब। अगर आप सुपरमार्केट दुबई में चला रहे हैं, सुपरमार्केट राजस्थान में चला रहे हैं, सुपरमार्केट दिल्ली में चला रहे हैं, आपका फंडामेंटल 99% सेम ही रहेगा, 1% चेंज होगा क्योंकि आपके कस्टमर का एटीट्यूड थोड़ा सा डिफरेंट है, बट स्टोर को मैनेज करने का तरीका काफी ज्यादा ओवरलैप करेगा। तो सेल्स जॉब में तो इस तरीके का एक एक्सपर्ट आ जाता है कि आप सॉल्यूशन एक्सपर्ट बन सकते हो। मार्केटिंग के अंदर बहुत सारे रूल्स आ जाते हैं, जैसे आप डिजिटल मार्केटिंग बहुत ग्रो कर रहा है तो उसके अंदर सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन आप सीख सकते हो, एप्स बनाना, कंटेंट राइटिंग सीख सकते हो। बट कंटेंट राइटिंग को भी इस तरीके से सीखना जरूरी है कि आप AI फोकस्ड हो, कस्टमर फोकस्ड हो, ऑडियंस को ध्यान में रखें कैसे बना पा रहे, तो वो चीज़ ध्यान में रखना जरूरी है। कि अगर आप स्ट्रेट अप बोलते हो कि मैं कंटेंट राइटिंग करना चाहता हूँ, नो वन विल वैल्यू यू। आपको आप जब किसी को कंटेंट राइटिंग पिच करते हो आपको कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि सर मैं आपकी ऑडियंस समझ सकता हूँ, आपका प्रोडक्ट समझ सकता हूँ, तो मुझे पता है आपके लिए कंटेंट लिखना क्या है, तो तब आप इनवैल्यूएबल बन जाते हो। AI को भी ये चीजें बताना पड़ता है कि कस्टमर कौन है, ऑडियंस क्या है, प्रोडक्ट क्या है और किस पॉइंट ऑफ व्यू से लिखना है। अगर मैं उसको स्टैंडर्ड बोल दूंगा ना इन्वेंट्री मैनेजमेंट कैसे, इन्वेंट्री मैनेजमेंट के अंदर एक ब्लॉग लिखो, तो AI को नहीं आता है। AI जिस लेवल पे ब्लॉग लिखता है और आज जिस लेवल पे मैं ब्लॉग लिखता हूँ, मैं लिटरली कर रहा था एक ब्लॉग लिख रहा था, एज अ बिजनेस ओनर आई हैव टू राइट ब्लॉग्स, क्योंकि मैं एज एक्सपर्ट फंक्शन कर रहा हूँ इंडस्ट्री में, तो मेरे ब्लॉग्स की वैल्यू भी अलग है इंडस्ट्री में। तो अपने को AI को भी बताना पड़ता है, तो सॉल्यूशन एक्सपर्ट यहाँ पे भी किक इन कर जाता है। तो बीइंग अ सॉल्यूशन एक्सपर्ट इज फर्स्ट एंड देन यू कैन बी एनीथिंग इन द इंडस्ट्री। तब आप फिर डिजिटल मार्केटिंग भी बेटर करोगे, आप मार्केटिंग भी बेटर करोगे, आप सेल्स भी बेटर करोगे, आप सपोर्ट भी बेटर करोगे, सारे जॉब रोल्स में आप बेटर प्रोडक्ट डेवलपमेंट भी करोगे, तो कोई लिमिटेशन नहीं रहेगी आपके। So Vinayak, all these skills that you mentioned are very industry specific or very niche roles. But कभी कभी ऐसे होते हैं कि कॉलेज में हमें उतने सब्जेक्ट्स पे एक्सपोजर नहीं मिल पाता कि हम इन सारे niche roles के अंदर फिट कर पाए। So what do you think are some steps जो कॉलेज स्टूडेंट्स ले सकते हैं to enhance their employability and their skill development? So I think हम सबके अराउंड कोई ना कोई बिजनेस ओनर या कोई ना कोई एम्प्लॉई या कोई ना कोई एक्सपर्ट काम कर रहा है आज के तारीख में, हु इज ओल्डर देन अस, हु इज मोर एक्सपीरियंस, वी हैव टू टॉक टू देम कि आज की तारीख में इंडस्ट्री में हो क्या रहा है, आप काम कैसे कर रहे हो, आप आज किसी ऑफिस में जाते हो तो आपकी डे टू डे 9 to 5 की फंक्शनिंग कैसे होती है। यू हैव टू अंडरस्टैंड कि ये जो नॉलेज है ये इंटरनेट पे रेडीली अवेलेबल नहीं है, ये लोगों के पास है, लोगों से बात करोगे तो शेयर करेंगे। तो ये हेडमास्टर कंसल्टिंग और आपका एक अच्छा इनिशिएटिव है कि आप सब इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स को बुला के इस पैनल पे बात कर रहे हैं, तो आई थिंक दैट इज वेरी गुड, दैट इज अ गुड वे टू फिगर आउट वेर यू कैन गेट स्टार्टेड। एंड देन देयर इज अ सेकंड स्टेप, जस्ट टू गेट स्टार्टेड, से यस, कुछ भी मिले, फ्री में मिले, 5 रुपये मिल लो करने के लिए, 5,000 रुपये मिल लो महीने के, करो, आप करोगे तभी चालू करोगे। यू फिगर आउट where you are, who you are, what you can do,
जब तक आप हजार चीजों को यस नहीं बोलोगे ना, तब आपको पता नहीं चलेगा नो किस चीजों के लिए बोलना है। अभी तीन साल में जो एक्सपीरियंस कर रहे हैं, जितना ट्राई कर रहे हैं वो सब करके देखते हो कौन से फील्ड में आपको एक्सपीरियंस मिल रहा है। तो जहाँ ऑप्शन मिलता है ट्राई चेक कि आपके लिए कौन सी चीज क्लिक कर दे। बट अभी बीच में इंटर्नशिप करें क्या, कितना वर्थी है, तो आई थिंक थोड़ा सा इसका कंफ्यूजन हमेशा रहता है। So, मैंने फर्स्ट ईयर सेकेंड मैंने फर्स्ट ईयर में इंटर्नशिप नहीं की थी, सेकेंड ईयर में की थी 2017 में हमने की थी। बट मेरा मानना है कि इंटर्नशिप्स एंड गेटिंग एनी काइंड ऑफ एक्सपीरियंस बहुत ज़रूरी है, क्योंकि राइट आउट ऑफ कॉलेज अगर आपको लगेगा कि एक एम्प्लॉयर आपको हायर कर लेगा जस्ट बेस्ड ऑन योर रेज्यूमे कि आपने ये डिग्री क्यों ये, तो आप मान के चलो हिंदुस्तान के अंदर हर साल 2 करोड़ बच्चे ग्रेजुएट कर रहे हैं, ठीक है, 2 करोड़ बच्चों के आगे आपका कंपटीशन, अगर आपको स्टैंड आउट करना है तो आपको इंटर्नशिप्स एक इंडस्ट्री लेवल एक्सपीरियंस शो करना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी एम्प्लॉय मास रिक्रूटर नहीं है, हर एम्प्लॉयर बहुत सेलेक्टिव एक्सपर्ट्स को हायर कर रहा है। तो जब आप कुछ भी एक्सपीरियंस करते हो आप खुद का एक नीश डेवलप करते जाते हो, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर थर्ड ईयर फोर्थ ईयर, मानो फर्स्ट ईयर में आपने सेकेंड सही इंटर्नशिप नहीं की बट सेकेंड ईयर में आप इंटर्नशिप करेंगे तो आपको एक बेटर इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी आपकी प्रिफर्ड अपॉर्चुनिटी मिलेगी, थर्ड ईयर में और बेटर होगा, फोर्थ ईयर में और बेटर होगा, एंड फाइनली आपको जो जॉब रोल मिलेगा वो आपका प्रिफर्ड मिल सकता है। तो फर्स्ट ईयर में जो इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज मैंने काफ़ी देखा है जो ओपन रहती है वो टेलीकॉलिंग की तो रहती है, एक कंटेंट राइटिंग की रहती है, दूसरी एक मैं कहूँगा कि एक पर्टिकुलर जॉब रोल होता है हमारे पास टेस्टिमोनियल क्रिएशन का और कस्टमर डेवलपमेंट का। तो हमारा जो एग्जिस्टिंग कस्टमर है वो भी हमारे लिए उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना नया कस्टमर है, तो उसमें मैं बहुत ज़्यादा इंटर्न्स हायर करता हूँ एंड ऑफन थर्ड ईयर सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स में हायर करता हूँ। एंड उसमें क्या रहता है कि मैं आपको मेरे कस्टमर को रीच आउट करने के लिए बोलता हूँ एंड जस्ट टू गेट प्रोडक्ट फीडबैक कि आपका बिजनेस कैसा चल रहा है, सॉफ्टवेयर को आप काम में तो ले रहे हैं ना, उससे मल्टीपल चीज़ें होती है, आपको एक तो पता चलता है कि वो कस्टमर का एटीट्यूड, एक आपको पता चलता है कि मतलब सॉफ्टवेयर चल रहा है नहीं चल रहा है हमारे केस में, एक आपको एक्सपोजर होता है बस कॉल मिलाने का कि ये वाला जो रोल मैंने बताया ना इसके अंदर कॉलिंग ईजियर है क्योंकि आप कोल्ड कॉल नहीं कर रहे हो या आप अपने एग्जिस्टिंग कस्टमर को कॉल कर रहे हो, तो कॉलिंग से एक्सपोजर बहुत ईजियर मिल जाता है आपको इससे, क्योंकि कॉलिंग फर्स्ट टाइम किसी भी स्ट्रेंजर को करना एक नर्व रैकिंग रहता है जो आपको जानता नहीं है, इधर एज अ कंपनी और एज इंडिविजुअल वो थोड़ा नर्व रैकिंग रहता है, कॉलिंग योर एग्जिस्टिंग कस्टमर इज नॉट नर्व रैकिंग क्योंकि आपको जानता है कि आपको कॉल उठा के 5 मिनट तो बात करेगा ही करेगा, तो एक आपको कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के लिए बहुत अच्छा स्टार्टिंग पॉइंट है एग्जिस्टिंग कस्टमर से कॉलिंग के जो जॉब रोल्स रहते हैं। बहुत बार इनको कस्टमर अकाउंट एग्जीक्यूटिव कस्टमर सब कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजर इस तरीके के रोल्स का नाम दिया जाता है। So like, you rightly pointed out the level of competition that there is in the market right now. So what do you think are some steps that students can take to stand out in the market? So online courses आज की तारीख में बहुत readily available है। And online courses की खास बात क्या है? वो industry centric है। So lot of industry centric courses are available online. You can pick your industry and search कि मेरे को सेल्स ट्रेनिंग चाहिए इस कोर्स के अंदर और आप उसको गेन कर सकते हो उस पर्टिकुलर चीज़ में। तो ये बहुत एडवांटेजेस रहता है कि जब आप मेरे को उस कोर्स के बारे में बताते हो तब मेरे को लगता है कि चलो एक्सपीरियंस जीरो नहीं है, इंटर्नशिप नहीं की तब भी एक्सपीरियंस इसका है कि हम जो करते हैं वो एक इंडस्ट्री लेवल एक्सपर्ट से ऑनलाइन कोर्स के थ्रू सीखा है। एक ऑनलाइन कोर्सेज आर वेरी इजीली अवेलेबल और आज की तारीख में 500 रुपये में आप कोर्स कर सकते हो, सो देयर इज नो एक्सक्यूज टू डॉज इट। लिटरली मैं लिटरली इंटर्न्स को वापस भेज देता हूँ, इंटर्न्स को आई डोंट इवन टेक इंटर्न्स अगर उन्होंने ऑनलाइन कोर्स नहीं किया होता, मतलब 6 मंथ का इंटर्नशिप खुला है हमारी कंपनी में बट हम इंटर्न्स भी नहीं लेते उन कोर्सेज के बिना, मैं उनके लिए कोर्स खरीद के दे दूंगा चाहे, बट यू डू द कोर्स एंड यू कम बैक टू मी गिव द इंटरव्यू अगेन एंड शो मी योर नॉलेज नाउ। मेरे को फर्क नहीं पड़ता आप लोगों ने एक्सपीरियंस है कि नहीं है एंड दैट्स नॉट रिक्वायर्ड क्योंकि अ फ्रेश माइंड इज ऑलवेज वेलकम, कि आप लोग प्रॉब्लम को देखोगे गलत तरीके से आप लोगों की फ्रेश आइज होगी
तो एक अच्छा पर्सपेक्टिव मेरे को हमेशा प्रेशर से मिलता ही है और प्रॉब्लम सॉल्यूशन एटीट्यूड अच्छा रहता है किसी भी प्रेशर में तो वो एक अच्छा पॉइंट ऑफ व्यू रहता है। So do you mind sharing what kind of courses do you expect these people to have before they enter for the interview? So नॉर्मल डिग्री वगैरह के बाहर में बात कर रहा हूँ, ऑनलाइन कोर्सेज के अंदर यूडामी अच्छा प्लेटफॉर्म है। यूडामी के ऊपर मैंने बहुत सारे कोर्सेज देखे हैं, फॉर एग्जाम्पल पर्टिकुलरली इन डेवलपमेंट में बता देता हूँ कि ई कॉमर्स, हाउ टू मेक इन ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म इन मॉडर्न स्टाइल, दैट इज अ वेरी वेलकम कोर्स इन द इंडस्ट्री। देयर आर लिटरली 300 प्लस कंपनीज रनिंग अक्रॉस इंडिया जो सिर्फ मॉडर्न स्टाइल पर डेवलपमेंट कर रही है, कम से कम मतलब अगर 300 कंपनीज तो शायद हो सकता है 100 तो जयपुर की, इतना बड़ा मार्केट है, तो मार्केट की कमी नहीं है। बट क्या होता है, बहुत बार अपन कॉलेज से निकलते होते हैं और अपने पास कोई इंडस्ट्री लेवल टर्म्स नहीं होती बोलने के लिए कि ये इंडस्ट्री लेवल एक्सपीरियंस नहीं है मेरे को। जैसे मैंने कस्टमर रिलेशन मैनेजर बोला, जब आपने इंटर्नशिप की होगी तब आप बता सकते हो कि मेरे को कस्टमर रिटेंशन आता है, मेरे को कस्टमर को अपसेल करना आता है। ये चीज़ें जब आप बोलते हो ना कस्टमर को, बिजनेस तो जब आपके कौन से रिक्रूटर को आप बोलते हो तब रिक्रूटर के कान खड़े हो जाते हैं, क्योंकि ये हर एक कैंडिडेट नहीं बोल रहा, हर कैंडिडेट सॉफ्ट स्किल्स की बातें कर रहा है, कम्युनिकेशन स्किल्स मेरी अच्छी है, मैं क्रिकेट जानता हूँ, ये सब किसी को मतलब नहीं, आप क्रिकेट जानते हो। आपको अगर रेज्यूमे पे लिखना है तो अपनी एक्सपर्टीज शो करो कि मैंने ये प्रॉब्लम ली थी एक बार, एक किसी रिलेटिव की प्रॉब्लम सॉल्व की, जरूरी नहीं किसी बिजनेस की प्रॉब्लम, आपने इंटर्नशिप इन्वायरमेंट में काम किया हो, आप किसी रिलेटिव के साथ ही जाके बैठ जाओ जो बिजनेस चला रहे हैं, जो एम्प्लॉई है उसके साथ ही बैठ जाओ और बोलो कि मैंने उनकी ये प्रॉब्लम सॉल्व की थी, मैंने उनको इस तरीके से बताया कि एक आईटी का प्रोडक्ट जिसके बारे में मैं जानता था वो प्रोडक्ट आप काम में लोगे तो ये बेटर होगा। अगर आप इस तरीके से किसी को बताते हो अपने प्रॉब्लम सॉल्यूशन मेरे कान खड़े होते हैं। और एक और चीज़ ध्यान में रखने की जरूरत है, आज की तारीख में बड़ी कंपनीज के पास रेज्यूमे पार्सल है, तो यू हैव टू गो थ्रू द जॉब प्रोफाइल दे आर टॉकिंग अबाउट एंड ट्राई टू इनकॉर्पोरेट दो जॉब प्रोफाइल के कीवर्ड्स इन योर रेज्यूमे टू मेक श्योर वो जॉब पार्सल के थ्रू, फिर एक बार ह्यूमन लीडर पे पहुंच जाएगा तो ह्यूमन लीडर उसको करके वैल्यू आइडेंटिफाई कर। So when we talk about the importance of networking, I know that sales job, we are talking about sales is an extrovert's job. So many times it happens that we don't get out of our comfort zone, especially given their age, very initial level. So how do you think they can, this is something they can develop for? Look, I'm an engineer, so I haven't done sales yet. First time I joined the support department and I took a call and then I started. And I told the call that you have a call. Okay? और कॉल कर देता था, सो वो मेरा इजी एक्सपीरियंस था क्योंकि उस वक्त हम एग्जिस्टिंग कस्टमर को कर रहे थे, बट वो एक्सपोजर था कि मैं कस्टमर से बात कर ली, ठीक है। अब मेरा चालू हुआ था अपसेल करना एग्जिस्टिंग कस्टमर को, तो मैंने कस्टमर को जब अपसेल करना चालू किया तो वो एक बार इजी इन्वायरमेंट था, क्योंकि कस्टमर मेरे को ऑलरेडी जानता है किसी न किसी तरीके से, कंपनी से जानता है या मेरे को जानता है, तो वो एक अच्छा इन्वायरमेंट रहता है। बट ऑफकोर्स एक नर्व रेकिंग रहता है इस टर्म्स में कि कैसे करें, बट नेटवर्किंग इतना इम्पोर्टेंट है ना आज की तारीख में, मैंने इस साल नेटवर्किंग पे बहुत ध्यान दिया है। पहले तो मैं प्रोडक्ट करता रहता था, बट अब मैं नेटवर्किंग पे बहुत ध्यान दिया है और उसके लिए मैंने क्या किया, किसी से भी जाके उनके बारे में बात करने लग जाता हूँ। डोंट ट्राई टू सेल, ट्राई टू नो देम, सेलिंग अपने आप हो जाएगी, ठीक है। जब आप लोग जाके किसी से बात करोगे, नॉलेज गेन करने की कोशिश करोगे उनके बारे में, वो आपको बताने में उतने एंथुजियास्टिक होंगे, फिर आपकी सुनने में उतने एंथुजियास्टिक होंगे, तो ये बहुत ज़रूरी है। नेटवर्किंग इतना इंपॉर्टेंट है आज की तारीख में कि अगर आपको नहीं पता सामने वाले के दिमाग में क्या चल रहा है, आपको नहीं पता कौन आपका नेक्स्ट एम्प्लॉयर हो सकता है, ये फैक्ट है, इसकी क्या रिक्वायरमेंट है नहीं पता। आज की तारीख में मैं एक बिजनेस कर रहा हूँ और मेरे पास 10 प्रोजेक्ट आइडियाज किसी भी टाइम पे चल रहे हैं, तो मुझे कब मेरे काम का बंदा मिल जाए मुझे नहीं पता। तो कोई काम का बंदा हो या ना हो, हेलो बोलो, बात करने लग जाओ, बहुत जरूरी है।
और नेटवर्किंग एक तरीके से बहुत अच्छी है कि अगर आपको कोई जॉब रोल पसंद आए और आपको पता लग जाए कि ये बंदा इस जॉब रोल में है, तो उनसे बात करो, उनको हेलो बोलो और उनसे पूछो कि सर आपकी जॉब रोल में ज्वाइन करने के लिए मेरे को क्या करने की जरूरत है, क्या इंडस्ट्री लेवल स्किल चाहिए, क्या टूल काम में लेते हो आप, क्या आईटी टूल काम में लेते हो, क्या ऑपरेशन करते हैं आपका, जितने जब तक समझना है ना वो क्या करते हैं, जितना कंफ्यूजिंग लग रहा है जब तक समझ में ना आए सवाल पूछ करो उनसे, बिकॉज ट्रस्ट मी किसी को नॉलेज शेयर करने में हर्ष नहीं है, मैं पहले से बता रहा हूँ, ये फैक्ट है, एवरी वन कैन शेयर द नॉलेज, देयर इज नो लिमिटेशन, बस कोई सुनने वाला चाहिए, किसी को मुफ्त का ज्ञान बांटना पसंद नहीं, बट कोई सुनने वाला रेडियो तो शौक से बांटेंगे. So a lot of students in our batch are also looking forward to be entrepreneurs in the future. So do you have any piece of advice that they should start their journey, to start kare, the kind of exposure they should be looking at, that first of all, job market ko aap assess kare by being a part of it, or then aap directly, what is it that an entrepreneur can do to start their own business? So isme mera attitude kafi aggressive hai. Mera attitude hai ki kisi ko bhi business karne ka experience nahi chahiye. किसी को भी बिजनेस करने के लिए कैन डू एक्सपीरियंस चाहिए. हाँ, कितना पॉजिटिव एटीट्यूड चाहिए जब दुनिया पूरी बोल रही हो ना कि अभी कुछ सीख लो, नहीं आता तुमको, तब भी फॉलो हो जाएगा. और लर्न करने का इतना एटीट्यूड चाहिए जिसकी कोई लिमिटेशन नहीं है, मतलब बाउंडलेस है. अगर आज आप कुछ जानते हो और आपने उस बेसिस पे कोई डिसीजन लिया तो जरूरी नहीं है कल वो डिसीजन सही हो. रेट्रोस्पेक्टिव में आगे जाके आपको ऐसा लग सकता है कि वो डिसीजन गलत है, उससे हिचकिचाना नहीं है, उससे वापस सीखना है और एक और नया डिसीजन लेना है. सो बिजनेस करना इज ऑल अबाउट टेकिंग फास्टर डिसीजंस. अगर आज आपको कोई नई चीज़ चालू करनी है तो आपने आज इंटरनेट पे कोर्स साइन अप किया और आज आप सीखने लग गए और कल आपने कुछ ना कुछ उसमें करना चालू कर दिया. मैं बता रहा हूँ, हर किसी को लगता है यहाँ पे बैठे हुए कि यहाँ से वहाँ तक पहुँचने की जर्नी जो है ना बहुत मुश्किल है, बट एक्चुअल में सिर्फ एक डिसीजन है, क्योंकि आप जब एक डिसीजन ले लेते हो उसके बाद दूसरा डिसीजन आता है, फिर तीसरा डिसीजन आता है और आपकी गाड़ी अपने आप चलने लग जाती है. और एक पॉइंट आएगा जब आप किसी ना किसी कस्टमर की वजह से चल रहे होंगे, किसी ना किसी पर्सपेक्टिव से चल रहे होंगे. बट आज की तारीख में जो आपने बोला बिजनेस करना इतना आसान नहीं है, बिजनेस चालू करना आसान है, बिजनेस का सक्सीड होना आसान नहीं है. और खासकर बहुत बार लगता है कि बिजनेस करने के लिए कुछ बनाना जरूरी है. ये बहुत बार एमबीए स्टूडेंट्स में तो मैं नोटिस करता हूँ कि एमबीए स्टूडेंट्स को लगता है जब तक मैं कुछ बना नहीं रहा तब तक कुछ बेचने के लिए नहीं मिल रहा. जरूरी नहीं है. आज की तारीख में दुनिया में ऐसा कोई भी आइडिया नहीं है जो इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है, ठीक है. आज की तारीख में हर एक आइडिया इम्प्लीमेंट हो चुका है. आज की तारीख में हर एक आइडिया किसी न किसी ने सोच लिया है, किसी न किसी ने उसको ग्रेड डाउन करके रिजेक्ट कर दिया है. तो पूरा का पूरा सारा गेम रह जाता है एग्जीक्यूशन पे. आपको सिर्फ एग्जीक्यूट करना है, तो जैसा मैंने बताया आपको डिसीजंस लेने हैं, बेटर डिसीजंस लेने हैं. तो किसी और ने गलती नहीं की, दूसरे की गलती से देख के सीखो कि उस वो कहाँ पे फेल हुआ था, वो गलती वापस मत करो. मैं एक बहुत अच्छी स्टोरी सबको सुनाता हूँ शर्पास के बारे में. एक शर्पा कम्युनिटी के बारे में आप लोगों ने सबने सुना होगा, वो हिमालय और नेपाल के पहाड़ चढ़ने वाले लोग हैं शर्पास. माउंट एवरेस्ट की सबसे पहले अगर एडवर्ड हिले भी चढ़े थे तो वो एक शर्पा के साथ चढ़े थे. तो शर्पास की खास बात क्या है, वाया शर्पास द बेस्ट. यहाँ पर एक नॉर्मल इंसान पहाड़ नहीं चढ़ पा रहा और उसकी डेथ हो जाती है माउंट एवरेस्ट जैसे पे, और वहाँ पे शर्पा एक बंदे की पीठ पे रखकर उसकी जान बचा पा रहा है, ऊपर से नीचे लेके आ पा रहा है, क्योंकि वो दूसरों को देख के जर्नी जानते हैं. शर्पास एक दूसरे की जर्नी जानते हैं. शर्पा जो कम्युनिटी है वो अपनी पूरी जनरेशन की जर्नी जानते हैं. तो गलतियां जो उनकी पिछली जनरेशन ने की है, उनके सीनियर्स ने की, वो रिपीट नहीं करते. तो ऐसे ही मतलब एक कम्युनिटी की तरह, एक जर्नीज की तरह अगर आप देखोगे तो दूसरों की जर्नीज आप सीख के उनकी गलतियां रिपीट नहीं करोगे. तो ऐसा जरूरी नहीं कि किसी ने कर लिया तो वो इम्पॉसिबल हो गया, या अगर एक आइडिया एक जन ने एग्जीक्यूट कर लिया तो उसके 10 और एग्जीक्यूट कर नहीं आ सकते, बिल्कुल आ सकते हैं. सारा का सारा गेम दूसरों की जर्नी से सीख के बेटर करने में शर्पास इसमें बहुत अच्छा एग्जांपल है. और ऐसी इंडिया की अग्रवाल कम्युनिटी में है. अगर इंडिया की अग्रवाल कम्युनिटी अगर आप देखो तो इंडिया के टॉप बिजनेसमैन है. इंडिया के 40% VC फंडिंग अगर आज की तारीख में अग्रवाल एंटरप्रेन्योर उठा के लिखे गए हैं.
क्यों? क्योंकि वो जर्नलीज एक दूसरे की सीख के शेयर करके लीड करते रहते हैं बाकी मार्केट को, तो ये बहुत सीखने की चीज़ है कि अगर आप दूसरों की जर्नी कॉपी कर सकते हो तो उसमें कोई इज्जत की बात नहीं है, दूसरों की जर्नी देखो सीखो बेटर करो. Okay, nice. So rightly said by you, yeah, आप दूसरों के experience से better सीख सकते हैं. Like you said, you already have a lot of experience with recruitment. So ऐसे कौन-कौन से mistakes आप और ज़्यादा students को करते हुए देखते हैं during interviews और during the preparation for job, जो आप share करना चाहेंगे जो students ना करें in future to increase the chances of their employability. So the top one is too much concentration on package, too much concentration on how much they are earning from day one. Instead of how much they are learning from day one. अगर आप अर्ली अपने करियर में लर्निंग पे कॉन्सेंट्रेट करेंगे तो आपकी फ्यूचर में अर्निंग ईजी हो जाएगी, ये फैक्ट है. अगर आप सीखते रहेंगे अगर आप एक ऐसे इन्वायरमेंट में खुद को डालेंगे जहाँ पे आपके पास लर्निंग अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है, तो आपका लर्निंग एक्सपोजर इतना ज़्यादा हो जाएगा कि कोई भी कंपनी पैकेज देने वाली आपको पैकेज देने से नहीं इज्जत देगी. तो एक जो मेरे को ड्रॉबैक लगता है वो है पैकेज, दूसरा है विलिंगनेस टू लर्न ऑन द ओन टाइम. आप बहुत ज़्यादा आज की तारीख में, मैं तो देखो आपकी एज ग्रुप का तो मैं जानता हूँ कि कितने डिस्ट्रैक्शंस अवेलेबल है आज की तारीख में. एक तो सबसे अच्छा एग्जांपल है सबसे एडिक्टिव ऐप ऑन द इंटरनेट इंस्टाग्राम. आज की तारीख में मेरे को मतलब किसी को बोलने की जरूरत नहीं एडिक्टिव ऐप कौन सी हो, इंस्टाग्राम, क्योंकि आप रील खोलते हो और आप घंटे तक एक रील स्क्रॉल कर सकते हो. तो आपको उस टाइम को कैसे बेटर कंज्यूम करना है वो आपका डिसीजन है, कोई भी आपको आगे नहीं बताने वाला, कोई रिक्रूटर को नहीं पड़ी आपकी आपको आके बताएगा कि सर ये स्किल लर्न कर लो. जैसा मैंने बताया 2 करोड़ लोग हर साल ग्रेजुएट कर रहे हैं, तो जो ऑलरेडी काम कर रहे हैं उनसे भी कॉम्पिटिशन है, जो आने वाले उनसे भी कॉम्पिटिशन है. तो आप सोच लो कितना कॉम्पिटिशन इंडिया जैसे मार्केट में. तो और जॉब्स भी उतनी अवेलेबल नहीं है, ऐसा नहीं जॉब्स अवेलेबल नहीं है, बट जॉब्स उन्हीं के लिए अवेलेबल है जो सीखने के लिए तैयार है. तो आप अगर आप खुद के टाइम पे सीखते रहोगे, कॉलेज के बाहर सीखते रहोगे, तो आपकी लर्निंग आपका स्कोप ऑफ हायरिंग डबल ट्रिपल हो जाएगा. और रेज्यूमे बनाने में तो मैंने को साक्षी ने बताया ही है कि वो आपकी हेल्प करती रहती है, सो शी इज गुड एट दैट. बट इफ यू कम टू हर विद स्किल्स यू हैव डेवलप आउटसाइड द क्लासेस, यू विल बी एबल टू स्टैंड आउट फ्रॉम द पर्सन सिटिंग बिसाइड यू. देखो ऐसी कोई पर्टिकुलर स्किल नहीं है, जैसा मैंने बताया 6 जॉब रोल्स थे, आज 50 जॉब रोल्स हैं. तो जॉब रोल आप किस में चुन रहे हो उस पर बहुत डिपेंड करता है कि आपकी कौन सी स्किल होनी चाहिए. तो सॉल्यूशन एक्सपर्ट जो मैंने बताया वो एक पीक रहता है कि आपका अंडरस्टैंडिंग ऑफ सॉल्विंग प्रॉब्लम्स कितना अच्छा है, उससे आपका काफ़ी बेटर होता जाता है वर्किंग का तरीका. तो अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्यूशन अच्छा है तो आप आगे बढ़ते जाओगे. और जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया था, मेरे फेवरेट एम्प्लॉयज कैन डू एटीट्यूड वाले, तो वो एटीट्यूड हमेशा रहता है. ऐसा कोई स्किल नहीं है जो आप नहीं सीख सकते कोई भी, मतलब मेरा मानना सिंपल सा है कि कॉलेज का और यूनिवर्सिटी का रोल आपका लर्निंग कर्व हटाने में. लर्निंग कर्व का मतलब क्या हुआ कि एक नई स्किल को सीखने में आपको कितना टाइम लग रहा है. तो कॉलेज में आपको एक स्किल को या एक अकाउंटिंग को सीखने में 2 साल लगा 3 साल लगा, बट जॉब एनवायरमेंट में वो लर्निंग कर्व आपको नहीं चाहिए. आपका कॉलेज से बाहर जब निकलो आपका लर्निंग कर्व खत्म हो जाना चाहिए. आपको सीखना पड़ेगा, आपको ऑफकोर्स कुछ ना कुछ नया सीखना पड़ेगा, बट आपका लर्निंग कर्व खत्म हो जाना चाहिए. और इसका मतलब ये है कि आपका जो सीखने का टाइम है वो खत्म हो गया. कि अगर आज सुबह मैंने आपको कुछ बोला कि ये करना है, तो कल सुबह तक आप कोई नई स्किल सीख चुके हो, AI को काम में लेके, YouTube वीडियो को काम में लेके, क्योंकि नॉलेज रेडीली अवेलेबल है, फ्री में अवेलेबल है, उसको काम में लेके आप नई स्किल सीख चुके हो और आप आज कल बेटर हो, नेक्स्ट डे यू आर बेटर देन यू वर यस्टरडे. So speaking of coming from a technical background or not, तो IT जैसा field है जो बहुत technical है, and since today we do not have BCA students with us, so BCom or BBA में how do you think students like these can excel even in a technical field? See,
ओके सो वी हैव बीसीए स्टूडेंट्स ग्रेट सो फॉर ऑल द नॉन बीसीए स्टूडेंट्स बीकॉम एंड बीबीए हाउ डू यू थिंक कमिंग फ्रॉम अ नॉन एफिलिएटेड नॉन टेक्निकल बैकग्राउंड हाउ डू दिस अफेक्ट सो बेसिकली जो सॉफ्ट स्किल्स है आपको डेवलप करते जाओ कीप सेइंग यस टू सिचुएशंस कीप गोइंग इन अनकंफर्टेबल वर्क एनवायरनमेंट्स कीप फिगरिंग दैट आउट ऐसा कोई लिमिटेशन नहीं है बट अगर मैं बोलूँ कि कौन सी स्किल्स से आप आगे बढ़ सकते हो वो है कि नए से नए जो टूल्स चल रहे हैं आज की तारीख में B2C इंडस्ट्री एक है एक B2B इंडस्ट्री है तो अगर आपका आप पे डिपेंड करता है आप कौन सी इंडस्ट्री से मतलब है अगर आपको B2C इंडस्ट्री है B2B इंडस्ट्री है बट एक चीज़ जो कॉमन रहती है दोनों में आप हर जगह बिजनेस के साथ डील कर रहे हो तो जब आप बिजनेस में काम कर रहे हो तब जो IT सॉल्यूशंस चल रहे हैं इंडस्ट्री में उस बिजनेस को चलाने के लिए वो आप सीख सकते हो जैसे CRM है CRM एक बहुत कॉमन टर्म काम में ली जाती है तो आप इजीली एक गोहो बिगिन करके प्लेटफॉर्म आता है ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं CRM के ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं CRM के जिनको आप फ्री में साइनअप करके 15 दिन का ट्रायल लेके सीख सकते हो तो एज अ पर्सन हु नीड्स पीपल जिसको CRM आता हो चलाना मतलब ट्रेनिंग मिलती है इसकी बट जब आप इंटरव्यू दे रहे हो तो वो आप जो आपकी नॉलेज होती है आप वो रिफ्लेक्ट करोगे उन IT टूल्स के थ्रू क्योंकि होता क्या है बहुत बार जो IT टूल्स बने हुए हैं इंडस्ट्री के अंदर वो टूल्स आपको उस इंडस्ट्री के बारे में बहुत ज़्यादा बताते हैं क्योंकि उसके अंदर जो फील्ड नेम्स लिखे होंगे जो फॉर्म का फ्लो लिखा होगा जो पाइपलाइंस की बात हो रही होगी जैसे CRM के अंदर वो आपको बताएंगे कि लीड डेवलपमेंट एक्चुअल में होता कैसे है कि यार पहले लीड को कोल्ड कॉल किया फिर उसके साथ एक डेमो स्केड्यूल किया फिर उसके बिजनेस को समझा फिर उसके लिए कोटेशन बनाया तो वो जो स्किल डेवलपमेंट है वो आप एक IT टूल को आज घर पे बैठे साइन अप करके सीख सकते हो तो और यूट्यूब वीडियो से तो सीख ही सकते हो तो वो तो एक अच्छा तरीका है अपने स्किल्स को डेवलप करने का और Okay, so ma'am just suggested ki now also the BCA kids have joined us. So if you want to talk about some technical aspects of your business or any technical course you think they should take up to increase their chances of employment. Yeah, so BCA के अंदर multiple job roles जो रहते हैं वो है एक तो mobile app development, web app development. डेटाबेस इंजीनियर और ये मतलब ओवरऑल BCA की लिमिटेशन होती है कंप्यूटर साइंस में इससे ज़्यादा जॉब रोल्स अवेलेबल होते हैं बट BCA में आप यहाँ पे अपना एक्सपोजर डेवलप कर सकते हो इस इन तीन चीज़ों को सीखने के लिए आपको बेसिकली SQL का डेवलप SQL सीख सकते हो आप और नोट JS JavaScript जो एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो आप सीख सकते हो और JavaScript एक्चुअल में आपको काफ़ी ज़्यादा अलाउ करती है बहुत सारी स्किल्स डेवलप करना JavaScript is the most used computer development language today. React Native आपने सुना होगा React Native mobile app development में काम आती है और React web app development में काम आती है तो आज की तारीख में बहुत ज़्यादा SaaS products इन्हीं के अराउंड बनते हैं इसके आगे बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी आ जाती है आगे जाके बट वहाँ पे मतलब डीप डाइव करना इस लेवल पे बहुत मुश्किल होगा बट एक अच्छा तरीका इनको डेवलप करने का क्या है कि आपने SQL डेवलपमेंट का कोर्स ले लिया ऑनलाइन Udemy से मर्ज का डेवलपमेंट का कोर्स ले लिया Udemy से जिनकी 6000 रेटिंग है वो कोर्सेज काफ़ी ज़्यादा इंडस्ट्री सेंट्रिक रहते हैं SQL के आधार पर कोर्सेज के प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट्स बनाना अपना GitHub डेवलप करना बहुत ज़रूरी है GitHub एक मतलब रिपोजिटरी कोड अपना डेवलप करने के लिए प्लेटफॉर्म है आप अपने पर्सनल प्रोजेक्ट्स डेवलप कर सकते हैं और GitHub पे डाल सकते हैं तो उससे आपका जैसे आर्ट के अंदर पोर्टफोलियो बनाते हैं अपना इंटीरियर डिजाइनिंग में जैसे अपना पोर्टफोलियो बनाते वैसे कंप्यूटर एप्लीकेशन डेवलपमेंट में भी बहुत ज़्यादा पोर्टफोलियो डेवलपमेंट रिक्वायर्ड रहता है पोर्टफोलियो डेवलपमेंट से आप बहुत ज़्यादा आगे हो सकते हैं क्योंकि मतलब GitHub आपके पास अगर दिखाने के लिए एक
ऑटोमेटिक ट्रस्ट डेवलप होता है कि आपने कुछ प्रैक्टिस किया है, आपके पास दिखाने के लिए कोड बेस है, तो ये बहुत अच्छा है। गिटहब भी बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जिसपे आप अपनी कोड बेस डेवलप कर सकते हो। बेसिकली एक अच्छा तरीका क्या है कि यूडमी से जो आपने कोर्सेज किए वो आपको कोई ना कोई प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट बनाना सिखाएंगे, उन प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट्स को आप गिटहब पे पब्लिश करके अपना पोर्टफोलियो डेवलप कर सकते हो। तो आपका लर्निंग और पोर्टफोलियो डेवलपमेंट साथ में हो रहा है। तो जब आप इंटर्नशिप या फर्स्ट ईयर जॉब एंट्री लेवल जॉब एप्लीकेशन पर जाते हो तो आपके लिए आपके पास एक पोर्टफोलियो होता है दिखाने के लिए कि मैंने कोड लिखा है और वो भी इंडस्ट्री लेवल। क्योंकि बहुत बार जब कॉलेज में कोड लिखवाते हैं वो एक इंडस्ट्री लेवल कोड नहीं होता है, वो बहुत ज़्यादा मतलब फंडामेंटल सिखाने के लिए होता है जो लर्निंग का गाइड कर देता है, बट लर्निंग अभी भी रिक्वायर्ड है। तो वो लर्निंग गाइड लर्निंग करने के लिए वो आपको इंडस्ट्री लेवल कोर्सेज ऑनलाइन करनी पड़ेगी। आज की तारीख में तो मतलब व्हाइट हैट जूनियर जैसे और बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स भी अवेलेबल है, बट मैं रिकमेंड करूँगा उनसे थोड़ा सा सोच समझ के उनका कस्टमर फीडबैक रिव्यू वगैरह देख के उनको काम में दिया जाए, उनको ऐसे ही साइन अप ना किया जाए। यूडमी वगैरह की कोर्सेज आर वेरी हाई डिपेंडेबल, वो मैं पर्सनली रिकमेंड कर सकता हूँ बिकॉज आई यूज देम इन आर इंटर्न्स का ट्रेनिंग। तो 6 महीने के इंटर्न्स वी डू नॉट ऑन बोर्ड BCA के स्टूडेंट्स को, वी डू नॉट ऑन बोर्ड विदाउट वन ऑफ दोज कोर्सेज बीइंग डन। तो वो एक बहुत अच्छा रहता है गिटहब रिपॉजिटरी पॉलिसी। Okay, thanks. So, talking about post-pandemic nature of the industry evolving continuously, so how do you think has the tech industry, because I know our dependence on technology has increased post-pandemic, so do you think it has opened new doors for employability of students or new job roles that have come up post-pandemic? Definitely. आज की तारीख में छोटे से छोटा business और बड़े से बड़ा business IT को बहुत in-depth में use करने की कोशिश कर रहा है। तो IT अपॉर्चुनिटीज तो बहुत भयंकर तरीके से ओपन हुई है, बट एक जो बबल आया था जिसमें प्रोजेक्ट बेस्ड कंपनीज ने बहुत पैकेजेस में उछाल आ गया था और सबको लगने लग गया था कि मेरे को 10 लाख का 20 लाख का पैकेज मिलने लग जाएगा, वैसा इन्वायरमेंट नहीं है इंडस्ट्री में। एक रियलिस्टिक माइंडसेट के साथ जॉब ढूंढनी चाहिए जिसमें 3 लाख से एनीवेयर अबव पैकेजेस IT के अंदर आप जॉब ढूंढ सकते हैं। अकॉर्डिंग टू योर स्किल लेवल कोई भी आपको पे कर देगा, कोई लिमिटेशन नहीं है कि आप 20 लाख तक नहीं जा सकते। मैं ये नहीं बोल रहा कि कोई मतलब 20 लाख के पैकेजेस अवेलेबल नहीं, बट 20 लाख के पैकेजेस कॉन्सेंट्रेट हो गए टू पीपल हु हैव नॉलेज एक्सपीरियंस। तो अगर आप एंट्री लेवल हैं तो आपको एक मतलब सिर झुका के काम करने का एटीट्यूड रखना पड़ेगा, आपको बस नॉलेज गेन करने का एटीट्यूड रखना पड़ेगा। तो IT के अंदर अपॉर्चुनिटी की कोई कमी नहीं है, आप आज की तारीख में 10-15 बार गूगल करोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि कौन कौन से रोल्स अवेलेबल है। And I think speaking of BBA and BCom, the most common role we have talked about, that would be sales and marketing. So when you think of sales and marketing from freshers, how do you think they can scale up? How do you think they can network better to come out of their shells? तो देखो चैटिंग करनी सबको आती है, आप लोग इंस्टाग्राम पे रैंडम लोगों को मैसेज भेजते ही रहते हो, तो वो इसके काम में लेंगे लिंक्डइन पे, ठीक है। लिंक्डइन पे बस ChatGPT को काम में लेके थोड़ा सा फॉर्मल मैसेज बनाना है और एक रैंडम इंडस्ट्री एक्सपर्ट को मैसेज कर देना है, वो शायद रिस्पॉन्ड नहीं करेगा और शायद 100 लोगों को जिनको तुम मैसेज करोगे नहीं करेंगे, बट एक मिल जाएगा तुमको जो करेगा, वो एक ही काफी है, ठीक है। तो जब आप अपनी जो फ्री टाइम में आप अपनी स्किल्स डेवलप कर रहे हैं चैटिंग की, उनको आप अपने प्रोफेशनल डेवलपमेंट में काम में लेने लग जाएंगे। जितना थॉट प्रोसेस आप अपने दोस्त को मैसेज करने के लिए डालते हैं उतना थॉट प्रोसेस एक पोटेंशियल रिक्रूटर या एक पोटेंशियल इंडस्ट्री एक्सपर्ट को मैसेज डालने में लग जाएंगे, वो आपको एक्सपोजर मिल जाएगा। तो चैटिंग एक अच्छा तरीका है अपनी एक्सट्रोवर्ट स्किल्स डेवलप करने का। उसके बाद दूसरा तरीका तो है कि आप बैठ के 4 नॉन लोगों से उनसे बात करने लग जाओ, यू स्टार्ट रियलाइजिंग वेयर योर नॉलेज स्टैंड्स। जब आपको पता लग जाएगा आप कितने पानी में हो और कितने रियल हो, आपको जो डिफरेंस पता लग जाएगा, आप अपने आप एक्सपोज होते जाओगे कि जब आपको पता लग जाएगा ना कि हाँ ये बोलने से सामने वाला सुनता है, तो आप वो स्किल्स डेवलप करने लग जाओगे, तो फिर आप अपने आप ही थोड़े और कॉन्फिडेंट होते जाओगे और बात करने लग जाओगे। आज की तारीख में बहुत बड़ा मेरे साथ भी था प्रॉब्लम कि मैं रियलाइज नहीं कर पा रहा था कि मैं कितना पानी में हूँ कितना रियल हूँ, तो वो एक गैप फिल करना बहुत जरूरी है।
बहुत बार अपन को लगता है कि अपन को बहुत कुछ आता है या कभी कभार अपन को लगता है बहुत कुछ भी नहीं आता, वो तब तक पता नहीं चलेगा जब तक आप किसी नॉलेजेबल इंसान से, किसी एक्सपीरियंस इंसान से बात नहीं करेंगे। हैव टू टेक पार्ट इन डिस्कशंस, हैव टू टेक पार्ट इन ग्रुप डिस्कशंस, आइडिया फोड़ते रहो एक दूसरे पे आगे बढ़ते रहो। Okay, awesome. So, Vinayak, do you have any last piece of advice for students who are just about to enter in the job market, like a realistic, very ground-to-earth, down-to-earth sort of a picture that you can paint for them? देखो देखो आज की तारीख में ना दो तरीके की कंपनीज ऑपरेट कर रही है। एक हमारी जैसी कंपनी है जो प्रोडक्ट बनाने पे फोकस है, जो आज की तारीख में कंपनी 25 साल की है, मेरे से भी बड़ी है, आई थिंक 28 इयर्स हो गए कंपनी को और मेरे से भी बड़ी है कंपनी एज में। बट एक फर्क आ जाता है कि मैं जब चलाता हूँ कंपनी को एक स्टार्टअप की तरह चलाता हूँ कंपनी को। एक हमारी जैसी कंपनी है स्टार्टअप जिसमें हम कुछ भी अनऑप्शन ऑफ काम देंगे, जो आपको जॉब रोल में कमिट नहीं किया था इंटरव्यू लेते हो उसके भी बियॉन्ड काम देंगे, इसके जाना नहीं है, ले लो अपॉर्चुनिटी पकड़ लो। और एक ऐसी कंपनी है जो TCS विप्रो जैसी कंपनी है जो आपको पैकेज तो दे देगी बट आपको एक्सपीरियंस और नॉलेज नहीं देगी, तो आपको आपकी अर्ली स्टेज में एक डिफरेंशिएट करने की कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि कौन सी कंपनी मेरे को अपॉर्चुनिटी दे रही है लर्निंग की और कौन सी कंपनी बस अपनी पूरी जॉब एक टीम में बस एक एम्प्लॉय को ऑनबोर्ड कर रही है। एक कंपनीज भी डिफरेंशिएट करना बहुत जरूरी है। आप आज की तारीख में 50 कंपनीज को इंटरव्यू देंगे और 2-3 जगहों से आ भी जाएगा पैकेज, एक का 6 लाख का आएगा, एक का 5.5 लाख का आएगा, एक का 5 लाख का आएगा। आपको पता होना चाहिए कि 5 लाख वाली कंपनी क्यों इंपॉर्टेंट है और 6 लाख वाली कंपनी क्यों इंपॉर्टेंट है, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज रहती है मेरे हिसाब से सीखने की जो आगे जाके काफी काम करेगी। Because we have a host of students here who are in their final year from BCA and BCom especially. बच्चे हमेशा इस चीज को लेकर के confused हो रहे होते हैं कि थोड़ा और पढ़ना है या experience gain करना है। तो final year graduation के बाद में MBA करना है, MCA करना है, MCom करना है या 2-3 साल का work experience करके फिर कुछ post grad करना है। मैं काफ़ी बायस्ड पर्सपेक्टिव से आता हूँ यहाँ पे, क्योंकि मैंने सिर्फ बेसिकली BCA कहेंगे BTech किया है और BTech के बाद काम करने लग गया। आई हैव नॉट डन मास्टर्स और आई हैव नॉट डन एनीथिंग एल्स बियॉन्ड दैट, तो ये थोड़ा डिफरेंट बायस्ड ओपिनियन है मेरा कि देखो काम करने के लिए नॉलेज की कॉलेज की जरूरत नहीं है, काम करने के लिए सिर्फ सीखने की जरूरत है, जाके काम करने की जरूरत है और काम मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है उसके अंदर। आप जितना पढ़ाई करोगे एक्सपीरियंस के बाद वो शायद ज़्यादा एडवांटेजेस हो सकता है इंस्टेड ऑफ पढ़ाई से पढ़ाई स्विच करते रहो। तो आपने BCom कर लिया, BCA कर लिया तो मास्टर्स करने की तुरंत मत सोचो। मैं कहूँगा कि 1-2 साल कैसा भी काम मिले करो, फिर आपको पता लग जाएगा पढ़ाई क्या करनी है, वरना आपको पता ही नहीं पढ़ाई क्या करनी है, मैं किस चीज़ के लिए बनाऊँ, क्या मेरा दिमाग कहाँ पर चलता है, यही नहीं पता चलेगा। मैंने जैसे बोला था ना कि 1000 जगह हाँ नहीं बोलोगे तब तक पता नहीं चलेगा ना कहाँ बोलना, तो ये बहुत ज़रूरी है। मैं एक और चीज़ हाईलाइट करना चाहूँगा, बहुत सारे BBA या MBA के स्टूडेंट्स को नोटिस करता हूँ बहुत सारे बिजनेस करना चाहते हैं और बहुत बार उनके पास टेक्निकल स्किल्स नहीं होती, IT स्किल्स नहीं होती। तो जैसा मैंने एक सॉल्यूशन एक्सपर्ट का रोल बताया था, वैसे ही सॉल्यूशन एक्सपर्ट के बिजनेस होते हैं, तो ये एक बिजनेस की लेयर है IT के अंदर जो बहुत लोग नहीं जानते हैं डे वन से, पहले बाद में जाके उनको रहता तो रहता ऐसी कंपनियाँ हैं बट डे वन से नहीं जानते, वो है इम्प्लीमेंटेशन पार्टनर्स। तो अगर SAP जैसी कंपनियाँ, हमारी जैसी कंपनियाँ, हमारे पास वेबसाइट्स हैं जिसमें हमारे प्रोडक्ट्स लिस्टेड है, हमारी प्रोडक्ट्स की पूरी डिटेलिंग हो रखी है, YouTube वीडियोज लग रहे हैं, बट हमारे पास बेचने वाले नहीं हैं। तो हमारे पास हम सॉल्यूशन एक्सपर्ट्स डेवलप करते हैं, तो ये एक अपन हमें एक 2-3 टर्म्स होती है इसकी, पार्टनर बोलते हैं, डीलर बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर बोलते हैं, सॉफ्टवेयर रीसेलर बोलते हैं, वैल्यू एडेड रीसेलर, ये जो टर्म्स हैं ये काम में ली जाती है। अगर आप वैल्यू एडेड रीसेलर को टर्म को सर्च करोगे तो इसका मतलब है कि आप 4 कंपनियों का प्रोडक्ट लिया आपने और 4 कंपनियों का प्रोडक्ट बना के एक सॉल्यूशन बना दिया और उसको आप आगे बिजनेस को बेच रहे हो, ठीक है। इसका क्या मतलब है, जैसे आज की तारीख में
एक सिंपल से एग्जांपल ले लेते हैं, आपका किचन, ठीक है, किचन का फर्नीचर बनाने वाली एक कंपनी है, किचन का इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स बेचने वाली एक कंपनी है। आज की तारीख में आप जयपुर में नोटिस करोगे कितनी सारी कंपनियां मॉड्यूलर किचन बेचती है। वो जो मॉड्यूलर किचन बेचती है वो सॉल्यूशन एक्सपर्ट्स की है, वो आपका आपका इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोक्योर करते हैं एक कंपनी से, आपका मॉड्यूलर किचन का फर्नीचर प्रोक्योर करते हैं एक मैन्युफैक्चर से, और उसको कंबाइन करके आपको सॉल्यूशन की तरह बेचते हैं। तो ऐसा ही आईटी में भी होता है। आईटी में जैसे मैं हमारी इंडस्ट्री में बताऊँगा तो कोई बार कोडिंग की मशीन ले खरीदता है, और कोई पेरोल की पीसी की मशीन ले लेता है, पॉइंट ऑफ सेल की मशीन ले लेता है जिसमें कैश ड्रॉअर और बार कोड स्कैनर और प्रिंटर हो गया, और उनसे सॉफ्टवेयर ले लेता है। तो उसको सॉफ्टवेयर का एक्सपर्ट बनना है, उसको कंप्यूटर एक्सपर्ट बनना है, उसको इन इन चीज़ का एक्सपर्ट बनना है, पर उसको कोई भी चीज़ बनानी नहीं है। एक्सपर्ट बनना बनी हुई चीज़ का आसान है, इम्पॉसिबल नहीं है, बिल्कुल आसान है। और आप एक साल में, बल्कि मैं तो कहता हूँ 6 महीने में बन सकते, बट आप एक साल में किसी भी सॉल्यूशन का एक्सपर्ट बन सकते हैं, और उसको उनका प्रोक्योरमेंट लेके उस कंपनी से कि आपसे मार्जिन ले लिया 40%, 50% मार्जिन ले लिया, और इसका टोटल सॉल्यूशन बना के आप बिजनेस को जाके बेच सकते हो। एंड दैट इज योर सेल्फ जॉब ये ओवर हियर। नॉन टेक्निकल वाले बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं डे वन से इसके अंदर। आई मीन लिटरली नथिंग इज रिक्वायर्ड, जस्ट मतलब आप किसी कंपनी में सेल्स ट्रेनिंग लेके भी बाद में बिजनेस चालू कर सकते हो, जस्ट अंडरस्टैंडिंग की बेचना है। जैसे पैकेज बना के 3-4 को बना के वैल्यू एडेड रीसेलर बनना बहुत अच्छा बिजनेस है, और बहुत ग्रो कर रहा है, मतलब बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इंडस्ट्री है। मैं बिल्कुल भी, मतलब अगर आप बड़ी बड़ी कंपनीज की बात करते हैं, SAP, Salesforce, Zoho, Swell, मतलब किसी भी कंपनी की बात कर लीजिए, हम सारी कंपनियां इन वैल्यू एडेड रीसेलर्स के साथ काम करती है। और हमारी कंपनी, मैंने जैसा स्टार्टिंग में बताया था, हमारे 200 पार्टनर्स ऑल अक्रॉस इंडिया, तो वो 200 पार्टनर्स ऑल अक्रॉस इंडिया यही काम करते हैं कि हमारी सर्विस को लेते हैं, कोई पेरोल का सॉफ्टवेयर लेते हैं, कोई व्हाट्सएप की या क्लाउड बैकअप की सर्विस लेते हैं, उसका पैकेज बना के कस्टमर को आगे भेजते हैं। और इसका फायदा क्या है कि आप वहाँ कस्टमर के आगे बैठे, मैं नहीं बैठा, मैं कस्टमर 25,000 कस्टमर्स के आगे जाके नहीं बैठ सकता, बट आप एक एक जगह जाके 100 कस्टमर्स के आगे जाके बैठ सकता है। तो आप जाके 3 घंटे लगा के उसका बिजनेस समझ के, उसको प्रिसाइज सॉल्यूशन बता के, उसको सॉल्यूशन बेच सकते हो। तो आपने दो दिन के अंदर आप मतलब 25,000-1,00,000 की अर्निंग कर सकते हो विदाउट एनी लिमिटेशन, जस्ट बिकॉज आपने उसका बिजनेस समझने में और एक सॉल्यूशन समझने में टाइम लगाया और दोनों का गैप फिल कर दिया। Thank you, Vinay sir. Any questions from students? Divyansh, mic they will. Vinay sir, एक क्वेश्चन बड़ा कॉमन हमारे बच्चों के बीच में रहता है, जैसे आज आपने जो प्रैक्टिकल नॉलेज हम आपको बताई है, हम लोग उस कम्युनिटी से आते हैं कि हम लोग थ्योरेटिकल नॉलेज बच्चों को देते हैं, बट हाँ प्रैक्टिकल नॉलेज पे हमें फोकस करना भी चाहिए, इसी से जॉब रोल्स आपको मिलेंगे। जो बच्चों का कम्युनिकेशन लैंग्वेज है वो कितना वेटेज रखता है एट द टाइम ऑफ फर्स्ट टाइम फेसिंग द इंटरव्यू? सो आज की तारीख में एक रियलिटी है कि इंग्लिश एक प्राइमरी लैंग्वेज बिजनेस इंडस्ट्री में बन गई है। सो इंग्लिश के अंदर स्किल्स डेवलप करना बहुत ज़रूरी बन गया है। तो एक चीज़ तो इंग्लिश के साथ डेवलप करना है, बट इंग्लिश की डेवलपमेंट इस तरीके की नहीं है कि वो डिफिकल्ट है। इंग्लिश को आप अपनी हिंदी की कैपेबिलिटी जैसे समझोगा तो बहुत सिंपल है समझना। मैं 2016 में US गया था पढ़ाई करने के लिए, तो मेरी इंग्लिश की नॉलेज कोई इतनी अच्छी नहीं थी। मैं अच्छा लिख लेता था बट स्पीकिंग में मेरे गैप्स थे, बट आज की तारीख में ओवर 7 ईयर्स मेरी इंग्लिश की कैपेबिलिटी काफ़ी अच्छी हो गई है। तो इट्स नॉट डिफिकल्ट, आपको डे वन से इंग्लिश का एक्सपर्ट बनने की जरूरत नहीं है, बट इतना केपेबल बनने की जरूरत है कि सिंपल से सिंपल इंग्लिश में आप अपने आइडियाज, अपनी चीज़ों को कम्युनिकेट कर पाए। आपको राइटर तो बनना नहीं है, आपको पोएम लिखनी नहीं है, तो आप सिंपल से सिंपल वर्ड्स को काम में लेके, जितने ज़्यादा वर्ड्स काम में लेने लो और अपनी स्किल्स को कम्युनिकेट करना सीखो, ये बहुत जरूरी है। तो कम्युनिकेशन इज अ मस्ट, आई वुड से
बीइंग एबल टू कम्युनिकेट. उसके बाद इंडस्ट्री लेवल स्किल्स की आपने यहाँ बात की, वो इंडस्ट्री लेवल स्किल्स कॉलेज एनवायरमेंट में सिखाना काफ़ी लिमिटिंग हो जाता है इन द सेंस, बट इतना डिफिकल्ट नहीं है. असल में आज की तारीख में बहुत सारी कंपनीज हैं जो वर्कशॉप्स करने में बहुत इंटरेस्टेड रहती है कि हम आएंगे आपके साथ और एक घंटा दो घंटे के या एक आफ्टरनून के पूरे चार घंटे के सेशन रखें, उसमें कोई भी एक स्किल हमने पकड़ी और उसको सिखाने पे कॉन्सेंट्रेट कर सकते हैं. सो दैट इज समथिंग वी कैन ऑलवेज हेल्प विद एंड आई थिंक लॉट ऑफ कंपनीज आउट देयर विल बी एबल टू हेल्प एंड हैव काफी टैलेंट डेवलपमेंट कंपनीज है विच विल बी एबल टू हेल्प. देखिए कॉलेज का काम हमेशा प्राइमरी तो यही रहेगा कि वो लर्निंग कर्व खत्म करना, फंडामेंटल नहीं इग्नोर कर सकते. आज की तारीख में मैं बताऊंगा इकोनॉमिक्स का बेसिक कॉन्सेप्ट है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. सबसे पहले चैप्टर में शायद अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पढ़ाया जाता है और वो चीज़ समझना मेरे लिए सबसे ज़रूरी था कि एक अपॉर्चुनिटी को पाने के लिए कोई ना कोई कॉस्ट तो मेरे को बेयर करनी पड़ेगी. ये जिंदगी के हर एक एस्पेक्ट में एप्लीकेबल है, चाहे आपकी रिलेशनशिप ले लो, काम ले लो, या मतलब इकोनॉमिक्स के बेस कॉन्सेप्ट ले लो, तो एक चीज़ तो रहेगी. तो वो फंडामेंटल्स क्लियर करने में पढ़ाई का रोल तो हमेशा ही रहेगा. इंडस्ट्री लेवल नॉलेज को गेन करने में वी कैन गेट आउटसाइड एक्सपर्टीज, जो क्योंकि एवर चेंजिंग है इंडस्ट्री एक्सपर्टीज इज ऑलवेज चेंजिंग. हम लोग पिछले साल कैसे वर्किंग कर रहे थे और इस साल कैसे वर्किंग कर रहे हैं, हमें रात दिन कर, तो ये चीज का कोई बाउंड नहीं है, कोई लिमिटेशन नहीं है. आज की तारीख में एआई इंट्रोड्यूस हो गया तो मैं आपको बता देता हूँ, छह महीने पहले जैसे वर्किंग कर रहे थे आज हम वैसे वर्किंग नहीं कर रहे. तो इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स के लिए वेरी बेस्ट जो कंटिन्यूसली अडॉप्ट करते रहे. सर बीबीए स्टूडेंट्स के लिए ऐसे कौन से सर्टिफिकेट्स हैं या फिर सर्टिफिकेशन कोर्स है, बीबीए स्टूडेंट्स ऐसे कौन से सर्टिफिकेट है या सर्टिफिकेशन कोर्स है जो कि अपने सीवी को और अपने जो इंटरव्यू देने जा रहे हैं उसको स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं. सो इस तरीके की कोर्सेज एक्चुअली बहुत ऑनलाइन बहुत कम अवेलेबल है. अच्छा तरीका तो इंटर्नशिप्स ही है, मतलब कोर्सेज इसके अंदर बहुत ज़्यादा हेल्प कर नहीं पाते जस्ट बिकॉज कोर्सेज बहुत टेक्निकल होते हैं. जब आप नॉन टेक्निकल स्किल्स की बात कर रहे होते हैं, नॉन टेक्निकल स्किल्स बहुत स्पेसिफिक हो जाती है. तो नॉन टेक्निकल स्किल्स को डेवलप करने के लिए बहुत बार इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स के साथ काम करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा इंटर्नशिप्स वगैरह. या देखो इंटर्नशिप्स वगैरह करना इतना मुश्किल नहीं है, आज की तारीख में अपॉर्चुनिटीज चार चार घंटे के लिए भी अवेलेबल है और कॉलेज के बाद कॉलेज से कॉलेज के वक्त तक कर सकते हो इंटर्नशिप. आज मैं जानता हूँ कॉलेज में मेरे पास कितना फ्री टाइम था और कितनी इंडस्ट्री लेवल एक्सपर्टीज मैं डेवलप कर सकता था और की भी मैंने काफ़ी पॉइंट्स पे, वो काफ़ी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी रहती है डेवलप करने के लिए. तो जब आप वो बताते हो ना, आपकी बात करने की टोन में पता चल जाएगा रिक्रूटर को कि आपके पास वो स्किल्स है, क्योंकि आप अचानक से उस तरीके से बात करने लगते हो तो वो फर्क पड़ जाएगा. सर आपने कहा था कि ई कॉमर्स बिजनेस होता है, फिर ई कॉमर्स बिजनेस में मतलब कस्टमर्स नहीं है, उसको इंक्रीज कैसे कर सकते हैं, कस्टमर्स इंक्रीज कैसे कर सकते हैं ई कॉमर्स में? तो कस्टमर ई कॉमर्स में इंक्रीज करने का पूरा गेम ब्रांड डेवलपमेंट और परफॉर्मेंस मार्केटिंग पे रहता है. आपने ई कॉमर्स अपना प्लेटफॉर्म बना भी दिया, चाहे आपने मतलब शॉपिफाई पे लॉन्च करके अपना ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म बना भी दिया, तो मेजर बिजनेस इनिशियल स्टेज पे परफॉर्मेंस मार्केटिंग का रहता है. तो आपको बहुत ज़्यादा एड रन करनी पड़ेंगे, आपको अपनी ऑडियंस स्पेसिफाई करनी पड़ेगी, आपको अपना नीश आइडेंटिफाई करना पड़ेगा. क्योंकि देखो एड जो प्लेटफॉर्म से इंस्टाग्राम गूगल जैसे एड्स के जो प्लेटफॉर्म है वो आपका अनगिनत पैसा लेने के लिए बैठे हैं, बट उस एड को कॉन्सेंट्रेट कैसे करना है, उस एड को बनाना कैसे है, वो आपके हाथ में है. और पूरा का पूरा गेम आज के दौर में इंफॉर्मेशन को शो करने का है. मैं बहुत अच्छा यूट्यूब चैनल है बहुत रिकमेंड करता हूँ, हैज नथिंग टू डू विद मतलब मार्केटिंग स्किल्स वगैरह डेवलप करने में, न्यूज़ कंपनी है वॉक्स VOX करके न्यूज़ कंपनी है. वो कंपनी आज की तारीख में टॉप न्यूज़ मीडिया कंपनी है जस्ट बिकॉज हाउ दे शो इन्फॉर्मेशन, हाउ दे शो न्यूज़. वो न्यूज़ को जिस तरीके से ब्रेक डाउन करते हैं ना, वो कंज्यूमर के लिए ईजी हो जाता है न्यूज़ कंज्यूम करना. तो आज की तारीख में वो न्यूज़ फ्री भी बांटते हैं, तब भी उनके सबसे मतलब शानदार प्लेटफॉर्म है समझने के लिए. तो हाउ टू ई कॉमर्स के अंदर भी वही गेम आता है कि हाउ यू कैन मेक दैट इंफॉर्मेशन वेरी क्लियर, वेरी प्रिसाइज
वेरी निश, अपना टारगेट ऑडियंस स्पेसिफाई करना। ई कॉमर्स बनाना काफ़ी मतलब आज की तारीख में चैलेंजिंग है, बहुत कॉम्पिटिशन भी है। अगर अंदाज़ा लगाना चाहो कि कितनी बड़ी इंडस्ट्री है, 75% जो इंडस्ट्री का कैप्चर है ई कॉमर्स बनाने में वो शॉपिफाई, वू कॉमर्स और मजिटो के पास है। उनका जो टोटल मार्केट साइज है वो बिलियंस और बिलियंस ऑफ डॉलर्स में है, बट उनके पास टोटल ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म होने जितने आज तक होस्ट किए वो 7 करोड़ के ऊपर है, 7 करोड़ ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म होस्ट हो चुके हैं। तो ई कॉमर्स स्पेस काफ़ी कॉम्पिटेटिव और काफ़ी मतलब रिस्की भी अपना। तो आपका डिपेंड करता है प्रोडक्ट कौन सा बेच रहे हो, कस्टमर रिटेंशन एक अपने आप में चैलेंज रहता है, आप कस्टमर को कैसे ब्रांड कैप्चर कर रहे हो। लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी के लिए किसी भी बिजनेस के अंदर ब्रांड डेवलप करना बहुत जरूरी है। अगर आप परफॉर्मेंस मार्केटिंग में रिलाई करते रहोगे तो आपको रियलाइज करना पड़ेगा कि सर इतना खर्चा तो आएगा ही आएगा, तो आपके एड्स उस परफॉर्मेंस मार्केटिंग पर डिपेंड करते हैं। तो बहुत बार ऐसा तुमने पहले महीने में अगर ई कॉमर्स लॉन्च किया और तुमने मार्केटिंग की व्हाट्सएप भेजा, स्टोरी पे डाला, तो तुम्हारे पास डे वन पे तो दिख गया विजिटर आ गए, बट वो विजिटर रहेगा नहीं रहेगा उसकी कोई गारंटी नहीं। तो वो बहुत डेवलपमेंट प्रोडक्ट के हिसाब से पूरा कंसाइज डेवलपमेंट का काम है, उस पर हमारी कंपनी काफ़ी ज़्यादा काम भी करती है, जिसपे हम कस्टमर्स के साथ जुड़ते हैं और उनका ई कॉमर्स वगैरह डेवलप करते हैं और उनको गाइड करते हैं कि कैसे आपको कस्टमर सेंट्रिक एक्सपीरियंस बनाना जरूरी है। ब्रांड वैल्यू बनाने के लिए आपको आपका प्रोडक्ट पता होना चाहिए, आपको कस्टमर पता होना चाहिए। तो ये जो कस्टमर आइडेंटिफाई करने की जर्नी है ये आपको पता होना चाहिए, कस्टमर कितना कंसाइज कि जब तक मतलब आपका, मैं जैसे बताऊँ आपको कि कस्टमर आपका इतना वाइड नहीं हो सकता। जैसे मैं अगर सॉफ्टवेयर बेचता हूँ और मैं इन्वेंट्री मैनेजमेंट और बिलिंग मैनेजमेंट का सॉफ्टवेयर बेच सकता हूँ, तो मैं ये नहीं बोल सकता मेरा हर एक बिजनेस कस्टमर है। मेरे को बताना पड़ता है कि मेरा कस्टमर रिटेल और डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस है, उसके अंदर भी सुपरमार्केट और फार्मेसीज को हम अच्छा कैटर करते हैं। तो वो जो बताने वाली चीज़ है, आपको और डीप जाते रहोगे कस्टमर पे तो आपको पता लगता रहेगा ब्रांड कैसे डेवलप करना है। जब आपको कस्टमर पता होगा तब आपको ब्रांड पता होगा। तो अगर हमारे बिजनेस में देखें तो हमारे बिजनेस में टैली देखें तो टैली का कस्टमर अकाउंटेंट है। अगर मार्क जैसी कंपनी को देखें तो मार्क का कस्टमर ऑपरेटर है, कंप्यूटर ऑपरेटर जो है। हमारी इंडस्ट्री हमारा कस्टमर होता है, हमारा कस्टमर बिजनेस ओनर है। तो इस तरीके से आपको अपना कस्टमर आइडेंटिफाई करना होगा। तो अगर आप अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स में लैक करते हो, तो अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स एक भाषा में भी अच्छी है, हिंदी में भी या इंग्लिश में भी, तो हिंदी में भी टेलीकॉलिंग के जॉब रोल्स बहुत अवेलेबल है टू गेट स्टार्टेड। टेलीकॉलिंग के जॉब रोल्स आर मतलब रिक्वायर लो डिमांड इन कम्युनिकेशन एंड यू कैन गेट स्टार्टेड। उसके अंदर आपका पहला जो स्टार्टिंग रहेगा वो रहेगा कि कैसे मैं कस्टमर को बस इस स्टेज पर लेके वो डेमो दे दें या एक और फॉलोअप कॉल पर लेकर आते हैं। फिर आपका एक और एक्सपर्ट आ जाएगा जिसका कम्युनिकेशन स्किल्स और बेटर होगा। तो आप धीरे धीरे अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स डेवलप करते जाओगे एक इंडस्ट्री लेवल एनवायरमेंट में, तो टेलीकॉलिंग एक बहुत अच्छा जॉब रोल है जहाँ पर स्टार्ट होगा। सर मेरा ये क्वेश्चन था कि अपन जैसे हमें जिस सेक्टर में जाना है हम उससे रिलेटेड कोर्स करते हैं, और उससे रिलेटेड कोर्स हमें करना भी चाहिए और सर्टिफिकेटेड कोर्स या स्किल डेवलपमेंट कुछ भी ऐसे जो रिलेटेड चीज़ें, बट हम अदर कोर्सेज होते हैं जो उससे रिलेटेड होते ही है, तो वो हमें करने चाहिए नहीं? दिमाग बहुत बड़ा है, कोई भी नॉलेज फालतू की नहीं है, जितनी नॉलेज गेन कर सकते हो करो, कब काम में आ जाए कोई नहीं पता। ऐसे कौन कौन से चैलेंजेस हैं जो हमें फेस करने पड़ते हैं जब हम बिजनेस कर रहे हैं भाई ई कॉमर्स के अंदर? अगर आप किसी गुड का ट्रेडिंग कर रहे हो, किसी गुड का ट्रेडिंग हो गया, मैं फॉर एग्जाम्पल एक एग्जाम्पल लेता हूँ डायरी का लेते हो तो रिक्वायरमेंट एक रहता है। तो एक जो बड़ा चैलेंज रहता है कि आपको इन्वेंट्री कितनी मैनेज करनी है,
आपको पता नहीं है सेल्स कितनी आने वाली है ई कॉमर्स के अंदर, कि मेरा कस्टमर दुकान पे तो आ नहीं रहा है, कस्टमर तो वेबसाइट पर आ रहा है, उसकी कन्वर्जन रेट भी नहीं पता। तो लो रिस्क पे चालू करने के लिए आपको डिसाइड करना पड़ता है कि आपका डिलीवरी टाइम क्या होगा और आपका इन्वेंट्री आप कितनी रखोगे। कि अगर आप इन्वेंट्री ऑन ऑर्डर रख रहे हो तो आपकी रिस्क घट जाती है, अगर आप इन्वेंट्री इकट्ठा करके रखते हो तो आपकी रिस्क बढ़ जाती है। तो आपको ये सब डिसीजन लेने पड़ते हैं ई कॉमर्स के अंदर कि अगर आपका डिलीवरी टाइम हायर रख सकते हो तो आप इन्वेंट्री ऑन ऑर्डर रखने की कोशिश करो, और अगर आपका डिलीवरी टाइम शॉर्टर है तो आपको इन्वेंट्री रखनी पड़ेगी, तो आपकी रिस्क उस तरीके से बढ़ जाती है। बट डे वन में अगर ई कॉमर्स चालू कर रहे हो तो बहुत जरूरी है कि इन्वेंट्री कम से स्टार्ट करो, वरना आपकी रिस्क कब इन्फ्लेट हो जाए उसकी कोई लिमिटेशन नहीं है। आपको बताओ आप 10 लाख की इन्वेंट्री लेके बैठे हो और आपके पास सेल्स आ गई 10,000 की, तो आप मतलब बहुत ज़्यादा शेल्फ लाइफ बढ़ जाएगी आपकी इन्वेंट्री की, और उसको रिटर्न में लेना आपको डिस्काउंट दे के बेचना पड़ेगा उसकी इन्वेंट्री। बेसिक कम्युनिकेशन स्किल्स एंड लर्निंग का एटीट्यूड एंड विलिंग टू गेट स्टार्टेड एनीवेयर, ठीक है। कॉलिंग करने का एक एक्सट्रोवर्ट एनवायरनमेंट रहना चाहिए आपका, कि आप कॉल उठा के क्लाइंट को कॉल कर लो, लीड को कॉल कर लो, और जो आप बेच रहे हो कन्वे कर लो। और कुछ स्किल्स होती है जो सेल्स लेवल पे आप डेवलप कर सकते हो, सेल्स लेवल पे जो आप डेवलप कर सकते हो वो है कि सेल्स करने के जो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट्स है वो क्या इम्पोर्टेंट है। आज की तारीख में अपन डिब्बे, जैसा मैंने बताया डिब्बे बेचने के मामले में तो है नहीं, प्रोडक्ट सॉल्यूशन बेचने के एनवायरनमेंट में है। तो सॉल्यूशन बेचने के एनवायरनमेंट में क्या होता है ना कि अपन को सामने वाले से टाइम लेना पड़ता है, सामने वाले से आगे फॉलो अप लेना पड़ता है कि सामने वाला आज आपको डॉज करेगा, कल आपको डॉज करेगा, डिसऑर्डर नहीं होना है। सेल्स के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, आपको दुनिया 100 रिजेक्शन दे दे आप उस एक सक्सेस के पीछे भाग रहे हो जो आपके पास आपको मिलेगी, ठीक है, मिलेगी, ऐसा नहीं मिलेगी। और नहीं मिलेगी तो पेमेंट करो, लर्न करो वापस और वापस पेमेंट करो, और कोई तरीका नहीं है। बट एक अच्छा तरीका जो मैं बता रहा हूँ सेल्स के अंदर, एक चीज रहती है कि कोई भी कॉल को बिना फॉलो एक्शन डिफाइन करे कट मत करना। ये चीज बहुत लोग बताना भूल जाते हैं सेल्स कॉलिंग में, बट जब आप ये चीज इस्टेब्लिश कर लेते हो ना कि आप कॉल में नेक्स्ट मीटिंग कब करूंगा, नेक्स्ट वीक कॉल करते हैं आपको, आपको व्हाट्सएप पे मैं आपको डिटेल शेयर कर देता हूँ, नेक्स्ट एक्शन डिपेंड करना बहुत जरूरी होता है सेल्स कॉल। सर एक बार हायर बीसीए स्टूडेंट, उसमें क्या स्किल्स होनी चाहिए? अभी आपने बीबीए वालों से, हाँ बीसीए के लिए मैंने जैसा बताया था ऑनलाइन कोर्सेज बहुत जरूरी है, ऑनलाइन कोर्सेज जो अगर जावास्क्रिप्ट में हो तो बहुत अच्छा है, जावास्क्रिप्ट वाइडली एक्सेप्टेड वाइडली अडेप्टेड है, तो हर शहर में इतनी सारी कंपनियाँ हैं जिसमें जावास्क्रिप्ट में नॉलेज काम आती है। तो जावास्क्रिप्ट में भी जावास्क्रिप्ट बेस्ड नहीं पढ़ना है, जावास्क्रिप्ट पढ़ लिया उसके बाद तो इंडस्ट्री लेवल स्टैक को पढ़ना है, उसका मतलब है रिएक्ट, नेक्स्ट जेएस, मर्न स्टैक, ये जो टर्म्स मैं सामने दे रहा हूँ इसको आप देख सकते हो, ये टर्म्स को जाके सीखना जरूरी है, मतलब ये इंडस्ट्री में काम में आ रहा है। जावास्क्रिप्ट आपको क्लासरूम में सिखा देंगे बट मर्न स्टैक इंडस्ट्री में काम में आ रहा है। जैसा कि आपने बताया लिंक्डइन पर हमें तो चैटिंग अगर हम स्टार्ट करते हैं तो ऐसे कि नहीं लोगों से करना चाहिए, क्योंकि हमसे सीनियर्स है जिनके पास हमसे ज्यादा एक्सपीरियंस है, तो ऐसा मेरे साथ फिजिकल लाइफ में डेली होता है, मैं जॉब करता हूँ तो कई सारे लोग मुझे सीनियर्स मेरे मिलते हैं जिनसे मेरी इच्छा होती है कि मैं उनसे कुछ बात करूँ, उनके एक्सपीरियंस अपने अंदर लूँ, उनके थॉट्स को जानूँ, तो ऐसे क्या टॉपिक्स हो सकते हैं कि मैं अपना कन्वर्सेशन उनसे स्टार्ट कर सकूँ? देखो डिपेंड करता है किससे बात कर रहे हो, बट एक अच्छा तरीका जो मुझे लगता है करने का कि सर जैसे कोई बिजनेस ओनर है तो उससे कि सर आप अपना बिजनेस कैसे करते हो, ठीक है, जब वो बोल रहे होंगे उनकी डिटेल को पकड़ते जाओ और उस डिटेल पे ग्रेड डाउन करते जाओ, तो जितना ग्रेड डाउन करोगे उतना आइडिया लगता जाएगा, तो ग्रेड डाउन करना बहुत जरूरी है।
अगर किसी बंदे से तुमने 7 सवाल नहीं पूछे ना, 7 बार वाई नहीं पूछा कि आप ये क्यों करते हो, ये क्यों करते हो, ये क्यों करते हो, ये करते हो, तुमको डेप्थ पता ही नहीं। ऐसा समझ के रहो कि डेप्थ अगर जाननी है तो सवाल पूछते जाओ, पूछते जाओ, पूछते जाओ, पूछते जाओ, और ऐसे पूछो यार तुम सीखना है। मैं 25 साल का इंसान हूँ, ठीक है, मेरे को लिटरली 50 साल की इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स के साथ बैठना होता है। लास्ट वीक में फ्लिपकार्ट हेल्थ के ओनर के साथ बैठा था, एंड मेरा एटीट्यूड यही रहता है कि सर आप जो करते हैं उसको मेरे को समझना है, और फिर मैं आइडेंटिफाई कर लूँ मैं कहाँ कॉन्ट्रीब्यूट कर सकता हूँ। अपनी नॉलेज क्या है बतानी ही नहीं है जब तक मौका ना मिले। जब अपन इस एज में होते हैं ना, इस लर्निंग एज में होते हैं, तब अपन को सिर्फ अपनी लर्निंग साइड एक्सपोज करनी है, अपनी ईगो, अपनी नॉलेज, मतलब जो भी है सबको हाइड करके रखो। किसी ने 10 बार सुन रखा है ना, तो 10 बार सुनो तो तुम्हें पता लगता रहेगा कि कोई ना कोई नई चीज़ को सीखोगे ही सीखोगे, किसी ना किसी नए इंसान को, सबके एक्सपीरियंसेस अलग है। Informative and interactive. I mean, I'm glad that most of the students actually tried to participate and they actually tried to ask a few questions which are always in their mind. They are constantly asking us, but a solution coming from somebody like Vinayak sir, who is, you know, playing so well in industry today, plus somebody who belongs to, you know, from their age, they can actually relate. All these answers which came up from your site today, I'm sure they will turn out to be very beneficial for these students. I'm also sure that students will actually realize a few points where you focused about, you know, can do attitude when you were saying. Plus the thing you were constantly focusing on to have this attitude to keep on learning about the things that are actually required in the industry. Not just about the academics, you know, just securing better grades will not help them land somewhere very amazing, but how to use these academics in the industry, bridging that gap between the whatever is being provided at the academic level and to apply that in the industry is the focus, I guess. That is something we all should be taking from our today's session. Thank you so much, Vinayak sir. Now I would like to call upon HOD, Department of Commerce and Management, Dr. Ashok Goel sir, to thank our guest Vinayak sir today with a memento. Thank you very much. President of Software India Private Limited से पधारे मिस्टर विनायक गुप्ता को मैं बहुत धन्यवाद दूंगा कि इन्होंने अपना इतना इम्पोर्टेंट टाइम दिया हमारे लिए, और ये बहुत ही वंडरफुल सेशन रहा है सर। कल हमारे यहाँ फ्रेशर पार्टी थी, बच्चे एंजॉय के मूड में थे, मेरे को इतनी उम्मीद नहीं थी कि बच्चा यहाँ आ जाएगा। वेरी नाइस सेशन,
और आने वाले समय में जो हम ये सेशंस रखते हैं, इसका मेन ऑब्जेक्टिव और विजन ये होता है कि हमारे स्टूडेंट जो आने वाले समय में जो प्रॉब्लम्स क्रिएट करेंगे, क्रिएट होगी इन इंडस्ट्रीज में, वो सॉल्यूशन यहाँ पे ही हो जाए। और जो फेस होगा, इंटरव्यू कैसे देते हैं, कैसे प्रॉब्लम्स आती हैं, वो हम यहाँ पे ही उनकी सॉर्ट आउट करते चले जाएं। बहुत ही अच्छा सेशन रहा है, हेडमास्टर से बता दे डॉक्टर पाचल जी को भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा कि वो ऐसे सेशन आयोजित कराती रहती हैं। डिपार्टमेंट कॉमर्स एंड मैनेजमेंट की ऑल फैकल्टी जो, उनको भी मैं धन्यवाद दूंगा कि इन्होंने वेल ऑर्गेनाइज तरीके से सेशन को ऑर्गेनाइज कराया। प्यारे स्टूडेंट्स, हम हर महीने ऐसे सेशंस कराते हैं इसका, और ये केवल आपके बेनिफिट के लिए कराते हैं कि हमारी क्लासेस भी चले और आप प्रैक्टिकल नॉलेज भी लेते रहें थ्योरेटिकल नॉलेज के साथ साथ। थैंक यू वेरी मच नॉन टीचिंग स्टाफ, टीचिंग और इलेक्ट्रिशियंस और जो भी इस सेशंस में जुड़े सारे एम्प्लॉइज और नॉन टीचिंग स्टाफ को मैं धन्यवाद दूंगा, इन्होंने बहुत ही वेल ऑर्गेनाइज तरीके से सेशन को आयोजित कराया। थैंक यू वेरी मच।